नमस्कार नमस्कार नमस्कार। मेरा नाम है राजीव कुमार बजाज यानी आर के बी और मैं हूँ इस वक्त एडवोकेट प्रदीप नम्बियार जी के साथ। प्रदीप जी नमस्कार। नमस्कार सर, नमस्कार। और हम दोनों हैं नेशन नाउ पर। नेशन नाउ कहाँ पर है? हमेशा आपके साथ और आपके साथ ही रहेगा। आप सबको जय हिंद, जय महाराष्ट्र, जय भवानी, जय शिवाजी, वंदे मातरम, वंदे मातरम, जय सियाराम, हर हर महादेव, गुड इवनिंग, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, शालोम, इन चाइनीज नी हाओ, इन जापानीज कुनिचिवा। प्रदीप जी अवारी आखो जांबो द पीपल ऑफ अफ्रीका, ईस्ट अफ्रीका एंड साउथ अफ्रीका, ईस्ट अफ्रीका एंड साउथ अफ्रीका। हाउ आर यू साउथ अफ्रीका? आई होप यू कैन हियर अस, आई होप यू कैन सी अस टू। इजंट दैट वंडरफुल? सो प्रदीप जी, it's back to Hindu versus Muslim as yes, far yes. as the BJP is concerned. Yes. Why do you think they're doing that? The Congress says they're doing that because they've got nothing else to show for whatever it is that they've done up till now. That's what they say. Now, I don't know. I mean, even last time, if you remember, pichli baar bhi, 2019 mein, 2022 mein, 2022 mein jab UP ke chunav the aur 2019 mein jab Lok Sabha ke chunav the, tab bhi मोदी साहब ने शमशान और कब्रिस्तान का मोदी साहब ने कंपैरिजन दिया था। और इस बार फिर इज ऑलमोस्ट लाइक आई एम लिसनिंग टू द सेम स्पीच अगेन। व्हाई डू यू थिंक ही इज डूइंग दैट? सर, चाहे वो राम राम टेंपल का पुनर्निर्माण हो, चाहे यू नो एवरीथिंग, दिस इज सप्रेस्ड इमोशंस एंड फीलिंग्स विद इन द हिंदू कम्युनिटी। देखिए, 500 साल लगा राम मंदिर को बनाने के लिए एंड हु स्टॉप्ड इट? तो दिस प्राइम मिनिस्टर मोदी touching on those particular sentiments, that pulse of the people, and that pulse of the people is just waiting to explode. And every time he does it, 2014, 2019, and now 2024, that's going to succeed. The entire concept, jo bar bar wo zikr kar rahe ki, come out from the you know mental state of slavery. We are emancipated. We are Prime Minister Modi is a person who Hinduo ko jis prakar se unhone uplift kiya hai. From the went up feelings and this went up suppressed feelings and emotions within the Hindu community, he touches it very well. Bar bar tak Ram temple se shuru ho gaya, article 370 ho gaya, Ram temple ho gaya, CAA ho gaya, and this particular thing because he understands the Manmohan Singh. Sir, when Manmohan, we need to understand that when Manmohan Singh in the Congress did talked about the first right of resources to Muslims, it shocked the entire nation. And that went up feelings were there. You can say if he said in 2013, 2014, that bought Modi with full, log unko apne khande par bitha ke leke aaya. Because here is a person who can guide the entire majority community to its actual status, to its actual upliftment. And in that they found Prime Minister Modi. And that Prime Minister Modi is not letting. आज उसकी क्या relevance है? आपको क्या लगता है? बिल्कुल relevance है. बिल्कुल. आज भी भले वो 25 साल जो आप बोल रहे कि अराउंड 10 इयर्स 10 या 12 इयर्स 11 साल पुराना बात है, बट इट स्टिल स्ट्राइक्स द कोर ऑफ द पीपल। पीपल व्हेन यू टॉक अबाउट इट, मेजॉरिटी हिंदू कम्युनिटी बिलीव दैट दिस एंटायर अपीसमेंट एकदम उजागर होकर सामने आता है। कुड इट बी बिकॉज ऑफ द कांग्रेस मैनिफेस्टो? द कांग्रेस मैनिफेस्टो टॉक्स अबाउट रेस्टोरिंग एंड स्ट्रेंथनिंग पर्सनल लॉज ऑफ वेरियस कम्युनिटीज। This is a personal law will be strengthened, it will not be removed. Or uniform civil code ka bhi kuch zyada ek to zikr nahi hai, aur dusra ye hai ki uniform civil code pe upar hum log kaam nahi karenge. Aur dusra Congress ne ye bhi kaha hai ki citizenship amendment act mein aur amendment lekar ke aayenge where it will include all minorities everywhere including Muslims. I think perhaps so. Sir, I think that's what really irked a lot of people, including Mr. Modi, and the fact that they refused to go for the Pran Pratishtha Puja. Ab jana chahiye tha, jane mein kya hai? Hame to ye samajh mein nahi aa raha. Are bhai, Pran Pratishtha Modi, Pran Pratishtha Puja jo hai, wo Pradhanmantri kar rahe hai na? आप लोगों को जाना चाहिए था और आप लोगों को कांग्रेचुलेट करना चाहिए था। शायद प्रॉब्ली दे आर प्लानिंग टू गो, बोथ राहुल गांधी एंड प्रियंका गांधी इज प्लानिंग टू विजिट राम मंदिर अयोध्या। आप कुछ और बोल रहे थे सर उसके पहले, कुछ और बोलने वाले थे। आज भी जो एटीट्यूड है, व्हाटएवर मनमोहन सिंह, नाउ यू सेइंग इट स्टिक्स वेल विद द पीपल, पीपल हैव नॉट फॉरगॉटन व्हाट मनमोहन सिंह सेड।
And that particular thing is lying within every heart of every Hindu and every Indian. Then why did he have to talk like that? The first right of natural resources are with Muslims. Aap kuch bhi bole, it is not going to go out. He specifically said particularly with Muslims. Yes, sir. And aur yahan par jo Congress ke log bol rahe hain ki aisa nahi kaha hai, ye jo speech chal rahi hai na, main sunana nahi chahta isko. Isme audio bhi hai. We can actually listen to it. We can actually listen to Mr. Dr. Manmohan Singh saying it. I don't know why he said it. In any event, I think... No, clear-cut underlying tha ki Congress talks about secularism, the pillars of the constitution, secular, and insidiously, they push the Muslim agenda. For whatever reason, vote pattern ho, to get the entire vote share ho, but it being unfair on the majority community. When you say that, what was Manmohan Singh trying to say? And definitely Manmohan Singh on his own has not done aur it. Dusri it was kya a Congress agenda to do it. And Pradeep ji, dusri cheez kya hai? There is also another insidious campaign going on, especially from Congress sources and left-leaning sources, that they are going to bring back Article 370. That Article 370 we are bringing back. Arre, itni difficult mushkil se usko dafa kiya hai. Ek itna bada tract, Hindustan ka sir, mukut jo hai hamara, उसको एक स्पेशल स्टेटस दे करके देश से अलग थलग रखा गया. मोदी जी ने आकर के उसको बाहर किया और आप कह रहे हैं उसको वापस लेकर के आएंगे. सर, बहुत सारे इश्यूज पे. एक तो है सीए पे जी. इफ यू सी द एंटायर इंडिया अलायंस, सीए हो, आर्टिकल 370 हो, एनआरसी हो. नाउ लेफ्ट हैज गॉन वन स्टेप फर्दर. They're saying we will disarm nuclear armament. Dismantle our entire nuclear arsenal. So how can you? Now you're Modi ji baat kar rahe ki we got enemies, China and Pakistan, you know, fuming in the borders. And nuclear is only deterrent where warfare is concerned. And your India lines, you know, alag, Sanatan dharm ke khilaaf unko gali dena. I mean, why do you need to abuse? Why do you need to abuse the people who believe in Sanatan dharm? Ye ek se ek nuclear disarmament is a... It's a major issue because the people are not going to accept. हमें ये समझ में नहीं आ रहा प्रदीप जी कि इन लोगों के पास मतलब do they have a death wish? There are so many issues on which you can take issue with, debate with the BJP, that you can actually attack them where they have failed. और आप जो हैं ये क्या-क्या मतलब वाहियात चीजें अंदर लेकर के आ रहे हैं? I don't think the Congress or the left leaning universe have I think they've forgotten how to win elections. Let's go straight across to our friend Mr. Krishna Hegde, who had something very nice to say this morning. Krishna Hegde sahab, namaskar. Namaskar, namaskar. How are you, sir? Namaskar. How are you? As usual, Krishna Hegde sahab looks very happy and very dapper all the time. In fact, I am very unwell actually. You are unwell. Then how do you get that look, that, you know, that rosy glow on your cheeks? Have you done makeup, by the way? What is it? You're looking really great. And in the morning, that was really nice. What you said about Mr. Sharad Pawar's manifesto. You said he should have gone to Moscow and released it. Yeah. Why is because that? Because these days he's always talking about how Putin runs his governance. And he talks about how, you know, Russia is. And he hopes that India will not become Russia. So he knows a lot about Russia. I thought he is opening a branch of the NCP, Sharad Pawar, in Russia as well, because then he can be back as an international party. After losing its national status, right? Yeah, so it will be the internationalist Congress. Ji, kya baat hai sir, Pradeep ji. You know, Hegde sahab, one of the crucial issues, Narendra Modi ji, Eknath Shinde ji, is Rashtravad or Rashtra Suraksha. You are scoring above all the parties in that. Now, if left come up with an agenda of nuclear disarmament, you're weakening our nuclear and jo bhi position hai in the world as being a superpower, strong power, army, that is. So how do you see that? How will it go? How can anybody have an agenda as on today that you're going to nuclear disarmament? You want to demoralize and get down our armed forces. How do you see that particular statement of the left and the India? Yeah, and how is the Congress accepting it? Yeah, I will explain it in a very simple way. You know, the Congress wants to take 55% of every household income and, you know, distribute it among other people. Similarly, the left, which has taken money from China all these years, want to disarm our nuclear ability and probably gift it to China. So I think there must be something in it where the leftists are not telling their open secrets. But I don't know who in the sane mind
would want to disarm our nuclear capacity, or even the work of our scientists, even the intelligence of our scientists, and all the billions of dollars which have gone into it. So I think they want to take the country back into the future, into the past, in a very deep way. And you know, like you always said, that you heard it first on the RKB show. So I want to say something, you know, on the first on the RKB show, you were discussing Muslims, and I do not consider Muslims as a minority. I consider them as the second largest majority in India. Yes, sir. We've been saying that for a long time. Yes. And I think that even the Karnataka government has said that Muslims will get into everywhere into the OBC quota. The Muslims are categorized as OBC in Karnataka, and that means the OBC will have no quota left in Karnataka, which I think is a great misfortune. I think they should take back this. But Hegde sahab, isn't it very strange? Because I remember the Supreme Court had thrown this proposal out. The Supreme Court had said very clearly that you cannot have reservations on the basis of religion. It's a Supreme Court ruling. So isn't the government of Karnataka in contempt? Of course, in 2004, yes, the Andhra Pradesh government also, then under the Congress party, did the same kind of technique. But at that time also, the Honorable Supreme Court came to the rescue of the OBC brothers and sisters and said that this is invalidated, we will not allow this to happen. Now again, the Congress-led Karnataka government has come back and put all Muslims, whether they are rich, whether they are poor, whether they are, you know, landlords, whether they are judges, whether they are doctors, all as OBCs, and are depriving the OBCs. But that is against the interests of the Muslim community itself. By the way, जो कृष्णा हेगड़े साहब ने कहा है, मैं एक बार फिर अपने दर्शकों को बता दूँ कि मंडल कमीशन रिपोर्ट के मुताबिक बहुत मुसलमान जातें ऐसी हैं जो पासबंदा मुसलमान हैं, जिनके बारे में हमेशा मोदी जी बात करते रहते हैं, जिनके लिए पहले से ही ओबीसी रिजर्वेशन है ऑन द बेसिस ऑफ देयर कास्ट, नॉट ऑन द बेसिस ऑफ देयर रिलीजन. याद रख लीजिए, अगर आप मुस्लिम्स एज ए होल को 5% कोटा दे रहे हैं, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि आप उच्चतम न्यायालय के निर्देश का उल्लंघन कर रहे हैं. रिलीजियस कोटा नहीं होता. एंड बाय द वे, दिस गोज अगेंस्ट द वेरी ग्रेन ऑफ ओबीसी रिजर्वेशंस, व्हिच इज टेरेबल. व्हाट आर दे डूइंग? और एक करेक्शन करना चाहता हूं. बोलिए सर. ओबीसी रिजर्वेशन जो कर्नाटक में आज है वो 32% है जी. और अगर 32% रिजर्वेशन ओबीसी का मुसलमानों को मिलेगा तो मुझे पता नहीं कि बाकी के 32% ओबीसी या 50% ओबीसी जो वहाँ पर कर्नाटक में रहते हैं, तो वो क्या कर पाएंगे? उनको कहाँ जॉब मिलेगा, या वहाँ कहाँ काम मिलेगा, या कहाँ एजुकेशन फैसिलिटी मिलेगी? बट 32% तो हो ही नहीं सकता सर, क्योंकि 23-27 की रेशियो है. 23% फॉर शेड्यूल का शेड्यूल ट्राइब्स, 27% फॉर ओबीसी, दैट इज 50%. एनीथिंग अबव 50% इज इलीगल. या बट इन मोस्ट स्टेट्स इट हैज क्रॉस्ड द बैरियर बिकॉज ऑफ special considerations or circumstances, and Karnataka is one such state. But if the same people now in Karnataka come back to power in the center, then we have to just imagine what will happen. They may give the same kind of reservation here. We also had the Maratha reservation issue, but we saw that not even 0.001% of the OBC reservation quota is affected. Yes, and we saw that the Marathas got the reservation and the OBC reservation is not affected. So why do you think they're doing this? So why do you think they're doing this? I still don't understand. It is only Muslim appeasement politics, where they thought in the last assembly elections the Muslims voted for the Congress in Karnataka, and therefore to provide for them and to get more of the 20 odd population votes en masse, they have done this. But I think it is giving a very wrong signal. 80% of the people of India are against this, and I don't think many of the Muslims, I don't think also even Muslims are for it. I don't think even Muslims want it. I don't think so. I think in Uttar Pradesh, for example, we are getting reports that quite a few Muslims, almost 30-40% Muslims, are voting for the BJP.
दैट्स व्हाट वी हैव बीन टोल्ड. हर एक को ये लग रहा है कि यार इनके आने की वजह से, एक तो ये जो दबंग हुआ करते थे, ये डॉन वॉन जितने भी होते थे, हु यूज्ड टू हैव अ डेलिटेरियस एंड ऑफल इफेक्ट ऑन द यूथ अमंग मुस्लिम्स, द फैक्ट दैट दे हैव बीन एलिमिनेटेड, एंड द योगी गवर्नमेंट एंड द मोदी गवर्नमेंट इज एम्फसाइजिंग टोटली ऑन मॉडर्न एजुकेशन इज समथिंग विच इज रियली कॉट द इमेजिनेशन ऑफ द मुस्लिम कम्युनिटी इवन इन उत्तर प्रदेश. So why would the Muslims want to, you know, remain in a ghetto all their lives? Krishna, you deserve. See, Muslims also need to be progressive. They need to be educated. They need to get proper share of jobs. But I think this going backwardness by these government and these, you know, new ways to appease Muslims is actually giving, you know, putting Muslims in a problem. And if you see the Muslims who have left the Congress, the leaders who have left the Congress, they claim to say that Congress has never done anything for the Muslims in so many years. You know, Ekta Sahab, Prime Minister Modi, when he evoked Manmohan Singh, when he said the first right of natural resources is with the Muslims. Now, the whole country was offended when Manmohan Singh said that, but it never came out. I mean, it was... But everybody is blaming Prime Minister Modi for raking up the issue. But don't you think that this was a party that talks about secularism all time, secular values and secular credentials, for them to insinuate this kind of matter of Muslim appeasement through telling this kind of... Manmohan Singh on his own must have not done it. Definitely it's the Congress, entire Congress. So how do you see that? Is it going to work for Prime Minister Modi? See, I think the Prime Minister has said Sabka Saath, Sabka Saath and Sabka Vishwas. Well, he means to say that whether it is the Hindus or the Muslims or any of the minorities, we want to work for all the people together. And that is why if he is giving, you know, the Pradhan Mantri Awas Yojana, or whether he is Har Nal Mein Jal, or whether he is giving the gas connection, there is no, diversion to see that whether the family is Muslim or Hindu. It goes to everyone who is, you know, comes in that category. And therefore, the Prime Minister has never done any bhedbhav among communities. But however said that and done, we have to also understand that when the Congress talks, you know, very strongly about Muslim appeasement, then obviously there has to be someone from the majority community to answer back to them, and who better than the Honorable Prime Minister. So, aage jaake Sam Pitroda suddenly comes out saying that in US you got the inheritance tax, 55%. Prime Minister Modi has rightfully exploited that. He says the Congress is coming up with the X-ray machine. Wo X-ray machine aapka Mangalsutra, aapka Sridhan ko examine karenge, aur ye phir Rajiv Gandhi ke baare mein unhone involve kar diya. When he inherited from Indira Gandhi, how he changed the law. Now, how do you see the entire thing? Was it, I mean, Sam Pitroda from all the achanak bolna, how do you see this entire thing? Is it the Congress want to do it because Rahul Gandhi bhi bar bar bol raha financial survey hona chahiye. 1% of the people are having 40% of the wealth. No, 22 people are having 40% of the wealth. Now, how do you see it? Does he want to transform money from the rich, snatch it from them and give it to the poor? How do you see the entire thing? Pradeep ji, it is like this, that in 2014, suddenly Manishankar Iyer came up with a Chaiwala. Ji. Then 2019, Digvijay ji said something and someone else says something. And now in 2024, it is Mr. Pitroda who has come up and said something like this. The Congress manufactures its own bombs which implode their own houses. So this is, you know, we can't do anything if any congressman talking like this, and the congressmen are talking what they feel and what is coming from their heart. And if someone is speaking in this manner, that he has to now, if you are getting a house from your father through inheritance, or your wife is getting some jewelry from her mother as inheritance, and every house is taxed 55% on sale, and every jewelry is taxed 55%, I think all so the houses. All the houses in India will be poor again, and I think Congress, jo 1972 mein garibi hatao ka nara lagai, aur Kendra Sarkar mein bhi Congress, aur Rajya Sarkar mein bhi Congress, aur dono jagah par Congress hote hue bhi garibi hatao 2014 tak,
तो मुझे लगता है कि कांग्रेस ने अभी एक नारा बनाया कि गरीब को गरीब और हिंदुस्तान में हर घर को गरीब बना दो। आई थिंक बट देर हर बी नो घर को हाउसेस गरीब लेफ्ट बनाने कृष्णा का हेगड़े है। साहब, कृष्णा हेगड़े साहब, देर बी नो हाउसेस लेफ्ट। अपना आप अपना घर बनाते हैं, कोई भी आदमी अपना घर बिल्कुल बनाता है या कोई भी परिवार घर बनाता है, अपने बच्चों के लिए बनाता है ना। बिल्कुल अब बिल्कुल वही आप छीन लेंगे तो मतलब ये मुझे समझ नहीं। आप कांग्रेस में थे, आप खुद यार, कांग्रेस में रहे, हम लोग कांग्रेस के साथ एसोसिएटेड रहे हैं बहुत सालों तक। मैं आपसे बिल्कुल जानना चाहता बिल्कुल हूँ, ये कहाँ की मंदबुद्धि है? क्या क्या इनको पारा चढ़ता क्या होता है इनको? या तो मुझे ऐसा लगता है कि शायद आरएसएस या भारतीय जनता पार्टी ने कुछ अपने एजेंट छोड़ रखे वहां पे कांग्रेस में कि तुम ऐसा बोलो। मुझको तो ऐसा लग नहीं, रहा है सर। मुझे मुझे नहीं लगता है कि आरएसएस को कुछ करने की जरूरत है। कांग्रेस के ही लोग इतने चतुर हैं कि कांग्रेस के पार्टी को गिराना जानती है, और इसमें हमारा कोई सहयोग नहीं है। हम सब कांग्रेस में थे, आप भी कई कांग्रेस के नेताओं को जानते हैं जो आपके जी शो में 20-20 सालों से जी बहुत सालों से आते आ रहे हैं सर, दिल्ली से और यहाँ पर भी। थे। लेकिन लेकिन हेड़े साहब, मैं आपसे जानना चाहता हूँ, ये हो क्या रहा? क्या इनको 50 सीटें भी नहीं लेके आनी अभी? मतलब मैं आपसे जानना चाह रहा हूँ कितनी आएंगी, 25 या 30 पे रुक जाएंगे शायद? प्रधानमंत्री जी ने कहा 40 के ऊपर नहीं जाती। हाँ, वही देखिए, 2014 में 42 फोर्टी फोर फोर्टी फोर सर और 44, और 2019 में 53 51, थी, 52 या 54 थी, अभी दो दो फिर कम हो गई, 52 फिफ्टी टू हो गई। 52 तो 10-12 का अंतर। उसके बाद ये बार और 10 घटेगा, क्योंकि ये बार हमारा राम मंदिर भी आ गया, आर्टिकल 370 भी आ गया, सब आ वही गया है। तो कांग्रेस का बढ़ने का कोई चांस नहीं है, कांग्रेस फिर से घटने वाली है। जो मतलब और मुझे चालीस लगता है, चालीस का आंकड़ा, हाँ, अली तीन अली बाबा तीन 40 चोर, अभी तीन मतलब लोकसभा इलेक्शन में जो पार्टी 120 140 सीट क्रॉस नहीं करे, जी। उसके बारे में हम क्या कह सकते हैं लेकिन ये अभी। बताएं हेगड़े साहब, क्योंकि आपने मेंशन किया इसलिए पूछ रहा हूं आपसे, आई नो यू आर नॉट वेल, आपने कहा इसलिए, लेकिन बट यू आर लुकिंग वेरी वेल सर। ये बताएं माशाल्लाह के आर्टिकल 370 एब्रोगेशन, रिपील फर्स्ट एंड एब्रोगेशन वॉज सेलिब्रेटेड बाय एवरी इंडियन ऑल ओवर, 95 to 99% of the people of India, including all religions, all castes, celebrated the repeal of Article 370. How can they talk about bringing back Article 370 again? Krishna Hegde साहब, मुझे मुझे सच कुछ पता नहीं। दिस इज ऑल्सो अ पार्ट ऑफ मुस्लिम अपीसमेंट, और इट इज़ अ पार्ट टू सर मतलब डिवाइड द मुस्लिम्स आल्सो कंट्री। सेलिब्रेटेड? और ये क्या कर रहे हैं इनको पता नहीं। पहले तो मेरे को सैम पिटोड़ा जी को पूछना है कि भाई, आप आपके लड़के के लिए जो आपका जो इनहेरिटेंस छोड़ के जा रहे हो, जी तो उसका भी आप 55% टैक्स भरोगे क्या? जी तो ये देखिए, खाने के दांत कांग्रेस के अलग होते हैं और दिखाने के दांत अलग होते हैं। एक बात ये गरीबों के लिए कुछ करना चाहते हैं, और दूसरी बात वो गरीबों के घर से ही उनका जो स्त्री धन है वो लेकर उसके ऊपर टैक्स लगाना चाहते हैं, उनके घर के ऊपर टैक्स लगाना चाहते हैं। और एक आदमी जो है वो कितने मुश्किल से घर बनाता है, पूरे जिंदगी भर वो लोन चुकाते चुकाते एक घर बनाता है, और उसके बाद इनको ऐसा करना है। हेगड़े साहब, यू नो इवन टुडे शरद पवार जी अपने मैनिफेस्टो में, इफ यू सी एंटायर इंडिया इंडिया अलायंस, इफ यू सी ब्रॉडर आउटलुक सेम ही है। सीए हम लोग चेंज करेंगे, सीए में जो चेंजेस लेके आएंगे, एनआरसी में हम लोग चेंजेस लेके आएंगे, वी अपोज यूएपीए हम लोग अपोज करते हैं उसमें हम लोग चेंजेस करेंगे, वी डो अग्निपथ जो स्कीम है वी आर गोइंग टू स्क्रैप द अग्निपथ। तो सब जितने इंडिया अलायंस, ये कॉमन फैक्टर्स है। यू टॉक अबाउट सीए, यू टॉक अबाउट एनआरसी, यू टॉक अबाउट यूएपीए, यू टॉक अबाउट आर्टिकल 370, यू ऑलरेडी स्पोक अबाउट आर्टिकल, नाउ अग्निपथ। नाउ हाउ डू यू सी दिस? बिकॉज ये कंटिन्यूअसली इज दिस नॉट समथिंग दैट वी टॉक अबाउट अगेंस्ट नेशनल इंटरेस्ट, जो हम लोग बात करते थे, क्या ये हर चीज पॉलिटिक्स इज बियॉन्ड नेशनल इंटरेस्ट? हाउ डू यू सी इट हेगड़े साहब? देखिए, मुझे लगता है कि कांग्रेस का मैनिफेस्टो इन्होंने लिया और उसका जेरोक्स निकाल के दिखा दिया, क्योंकि वो सही है। हर बात जो कांग्रेस कह रही है ये भी वही कह रहे हैं। लेकिन मुझे तो, मैं तो शॉक हो गया कि इन्होंने महाराष्ट्र के लिए भी मैनिफेस्टो निकाला। मुझे तो अभी तक लग रहा था कि वो रूस के लिए निकालेंगे, पुटिन के लिए निकालेंगे, अगला पार्टी वहाँ लॉन्च करेंगे, वहाँ से इलेक्शन लड़ेंगे। लेकिन जी शायद थोड़ा पुटिन साहब थोड़ा भारी पड़ रहे हैं उन पे, तो इसके लिए अभी स्टॉप गैप है वहां तक जाने का उनका। मुझे नहीं लगता है कोई डिसीजन हुआ है। बट यू नो हेगड़े साहब, एवरीबडी टेल्स
400 प्लस प्राइम मिनिस्टर मोदी वांट्स टू गेट बिकॉज उनको संविधान बदलना है. सोनिया गांधी स्टार्टेड इट. सोनिया गांधी सेड देयर इज अ इनसीरियस बिग कॉन्स्पिरेसी. एक प्लान चल रहा है कि संविधान इनको बदलना है. शरद पवार जी वही मोदी जी एज यू सेड ही कंपेयर्ड प्राइम मिनिस्टर मोदी टू व्लादिमीर पुतिन. ही सेड पुतिन जैसे टोटलिटेरियन एंड ऑफ डेमोक्रेसी टोटल डिक्टेटरशिप इस देश में लेके आएंगे. उद्धव ठाकरे वही कह रहे हैं कि 2024 के बाद अगर मोदी जीत गया द एंड ऑफ डेमोक्रेसी लोकतंत्र खत्म है. राहुल गांधी तो क्या ये व्हाट आर वी ट्राइंग टू टेल द पीपल एंड द पीपल आर गोइंग टू बिलीव इट. हाउ डू यू सी दैट. आपने क्या है 5-7 क्वेश्चन एक साथ पूछ लिया तो थोड़ा कंफ्यूज हो गया हूं मैं. आपने जो व्लादिमीर पुतिन के बारे में पूछा, मैं एक बात कह सकता हूँ कि इसके पहले संजय राउत जी ने भी इसराइल के बारे में बहुत कुछ कहा, फिर इसराइल के एम्बेसी के सामने माफ़ी मांग लिया उन्होंने. और जो राहुल गांधी जी है, आपका क्या क्वेश्चन था राहुल जी के बारे में? संविधान को बदलने वाले 400 प्लस. हाँ देखिए, हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल. देखिए 10 साल से मोदी सरकार एब्सोल्यूट मेजोरिटी में पार्लियामेंट में है, लोकसभा में भी है और राज्यसभा में भी है. कोई कोशिश भी नहीं हुई कोई संविधान बदली करने की, कोई बातचीत भी नहीं है और ना कोई ये संविधान बदली करने वाला है. अगर किसी को करना था तो 10 साल तो एब्सोल्यूट मेजोरिटी में होके भी उन्होंने नहीं किया. तो ये राहुल गांधी जी कोई एक वहाँ पर जो सांसद है उनका भी नाम हेगड़े था, उन्होंने कहा कि भाई मोदी जी को अनंत कुमार हेगड़े, उन्होंने कहा कि 400 पार करा दो और हम संविधान बदली करेंगे. लेकिन मुझे नहीं लगता अनंत कुमार हेगड़े जी को भी लोकसभा का टिकट ये बार मिला है. और मुझे लगता है कि ये जो सब्जेक्ट है उसको वहाँ पर ही रश करना चाहिए, क्योंकि अगर किसी को करना था तो वो पहले ही करते थे, लेकिन किसी ने किया नहीं. उसके अलावा मैं कहना चाहता हूँ कि कांग्रेस जब सरकार में थी तब से उन्होंने संविधान में 104 अमेंडमेंट किए हैं. जी मोदी सरकार ने नहीं किए, कांग्रेस सरकार, मोदी सरकार ने 4 किए 10 साल में. 4 हो सकता है. और हमारे कांग्रेस ने 108 अमेंडमेंट्स हैव बीन देयर टू द कॉन्स्टिट्यूशन सिंस 1952 और कांग्रेस पार्टी ने लगभग 100 किए. 104 104 जी 104 किए 104 किए हैं जिसमें बहुत कुछ. और जो बीजेपी ने जो किए हैं, बाय द वे वन पर्टिकुलर अमेंडमेंट आई एम सरप्राइज द बीजेपी इज नॉट टॉकिंग अबाउट इट. प्रदीप जी ये सुनने वाली बात है बिकॉज यू आर अ लॉयर योर सेल्फ. देर वर ओवर 1862 लॉज डेटिंग बैक टू 1862 विच वॉज स्क्रैप्ड बाय वन ऑफ द फर्स्ट अमेंडमेंट्स टू द कॉन्स्टिट्यूशन विच वॉज ब्रॉट इन बाय मिस्टर मोदी. के मतलब जैसे पोस्ट ऑफिस में बिल्ली को दूध पिलाना बहुत निस्तरीय है, उसके लिए इतना चवन्नी गुल्लक में रखनी पड़ेगी, ये रखनी पड़ेगी, देयर वर ऑल सॉर्ट्स ऑफ प्रोसेसेस एंड प्रोसीजर्स. आपको राशन कार्ड के लिए 20-20 लोगों का सिग्नेचर चाहिए होता था, आपको ना जाने किस किस चीज़ के लिए कहाँ कहाँ से सिग्नेचर लाने पड़ते थे, एफिडेविट देना पड़ता था, यू हैड टू गो टू अ नोटरी गेट एवरी डॉक्यूमेंट नोटराइज्ड. नाउ ऑल दीज थिंग्स वर सिंप्लीफाइड बाय मिस्टर मोदी इन 2014-15. सो आई डोंट नो व्हाई पीपल डोंट टॉक अबाउट इट. इवन एंड वेरी अनफॉर्चुनेटली इवन द बीजेपी डजंट टॉक अबाउट इट. Because of the, it has led to ease of doing things, especially ease of government, which is absolutely fantastic. But what I want to ask you is this, in terms of, you know, vision for after the elections, 2024 ke baad, where do you think Maharashtra is going? Because assembly elections will be held after that, about 3 or 4 months later. Uske pehle, Eknath Shinde ji ki kya kya priority rahengi? अभी तो खैर चुनाव का सीजन है, लेकिन फिर भी मुझे जो खबर मिली है अभी तक, हमें जो खबर यहाँ पे मिली है वो ये है कि एकनाथ शिंदे साहब ने काम करना बंद नहीं किया, अभी भी बिल्कुल वैसे के वैसे ही काम कर रहे हैं इन स्पाइट ऑफ इलेक्शन कैंपेन. आपके पास क्या खबर है सर, आप बताएं. बिल्कुल कामकाज भी चल रहा है, तीनों जो है कैंपेन भी कर रहे हैं जी. हर कैंडिडेट को जिताने की पूरी ताकत हमारी पार्टी तीनों लगा रहे हैं. हमारे साथ महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के राज ठाकरे साहब भी आ गए हैं, हमको और भी ताकत मिलने वाली है. जल्द से जल्द और भी सभा होंगे और मुंबई का जो नॉमिनेशन है वो भी जल्द से शुरू होगा. सर आप खड़े हो रहे हैं फिर मुझे
नहीं, देखिए मैंने ऋषि को प्रपोज किया, शायद उनको ही टिकट मिल रहा है, क्या बात है तो सर। बहुत वी वर वेरी होपफुल दैट मिस्टर कृष्णा हेगड़े विल नाउ बी इन पार्लियामेंट एंड इट विल बी एमपी मिस्टर कृष्णा हेगड़े, दैट विल बी फैंटास्टिक इफ दैट हैपेंस। आई होप इट डज। या आई होप इट डज शॉर्टली, व्हेनेवर इट हैपेंस। टिल देन माय कंसंट्रेशन इज टू बी इन द स्टेट एंड फाइट द एमएलए इलेक्शन। लास्ट टाइम आल्सो आई वाज नॉट एबल टू फाइट बिकॉज ऑफ द महायुति अलायंस। And I hope this time the Mayuti gives a chance to me to I fight hope it happens, and I'm sure you'll win. There's no question of you not winning. That is absolutely you clear. You know, Hegde sir, how do you see this Mahalakshmi Yojana? Now, Rahul Gandhi, Priyanka Gandhi believes this Mahalakshmi Yojana is a game changer. And actually, kisi ne aaj tak pure desh mein 8,500 rupees per month kisi woman in the family ko diya nahi. Maximum tha 1,500, 2,000 rupees, which I think alag-alag states used to do it. 8,500 rupees to a house to a poor woman. Now this they believe is a game changer and they believe they can achieve it. Now it is beyond a normal comprehension ki ye possible hai. Agar ye implement karta hai, to it will be actually a revolution. How do you see that, Hegde sir? देखिए ये पहला बार नहीं हो रहा है, ये हमारे पॉलिसी से ही कॉपी किया गया है। पहले शिवराज सिंह चौहान जी ने लाडली बहना योजना शुरू की, जी, जी. एकनाथ शिंदे जी ने लेख लेख लाडली योजना शुरू की, अब कांग्रेस कह रही है। लेकिन आपको 8,000 रुपया देके अगर आपका लाखों का स्त्रीधन देखे जाए तो उसका क्या मतलब है? तो मुझे लगता है कि लाखों रुपया लेना और 8,000 रुपया आपको देना, ये कांग्रेस का स्टाइल है। लेकिन मुझे नहीं लगता है कोई भी ये स्टाइल सर, उस पे तो ये लंचन यही आरोप जो है वो कांग्रेस आप पर लगाती है कि जहाँ तक आप लोगों का सवाल है, आप यानी मोदी जी का जहाँ तक सवाल है, मोदी जी ने किसानों को 6,000 रुपये दिए मिसाल के, और हर चीज़ की कीमत जो है वो 300% पर बढ़ा दी। यूरिया की कीमत बढ़ गई, फर्टिलाइजर की कीमत बढ़ गई, पानी की कीमत बढ़ गई, बिजली की कीमत बढ़ गई, सीड्स की कीमत बढ़ गई, और आप दे रहे हैं सिर्फ 6,000 रुपये और खर्चा करा रहे हैं कोई 2.5-3 लाख रुपए का, ऐसा करके लोग कहते हैं। सर आप इसके बारे में क्या समझते हैं कि स्पेशली जो एमएसपी को लेकर, सॉरी आई एम कमिंग बैक टू द फार्मर्स, एमएसपी को लेकर के, बिकॉज द कांग्रेस हैज ऑफर्ड इन इट्स मैनिफेस्टो दैट दे विल ब्रिंग अ लॉ विद रिगार्ड टू एमएसपी। देखिए किसानों के हित में जो किसी ने भी अच्छा काम किया है तो उसकी तो तारीफ होनी चाहिए, लेकिन 6,000 रुपया हम मोदी जी के सेंट्रल गवर्नमेंट से और 6,000 रुपया हम एकनाथ शिंदे जी के राज्य सरकार से हर किसान के परिवार को देते हैं। अगर किसान रेंज के वजह से कोई भी फसल समय जी तो द्राक्ष नष्ट हुआ तो हम उसका भी भरपाई करते हैं, उसका भी हम मुआवजा देते हैं। लेकिन ऐसा है कि अगर किसानों के लिए हमने कोई उत्पादन उनका है तो उनके उत्पादन के लिए हम उनको सही भाव मिले उसके लिए जितना मिडिलमैन को काटना होगा उतना हमने पूरा प्रयास किया है। लेकिन जो कांग्रेस कर रही है वो 8,000 रुपया देके लाखों रुपया लेने की बात कर रही है। राइट, थैंक यू सो मच सर। हेगड़े साहब प्लीज गेट वेल सून, इवन दो बट कीप द सेम लुक, बट टेल योर डॉक्टर हाउ डू यू कीप द सेम लुक, द लुक व्हेन यू आर इल दैट शुड नॉट गो बिकॉज यू रियली लुक वेरी फ्रेश एंड as fresh as a rose, as a freshly plucked rose right now on air. So, but and I hope to God I am able to see you, you know, as a member of parliament very, very shortly. Thank you so much, sir. Krishna Hegde sahab, namaskar. Thank you very much. Namaskar, sir. Jai Hind, Jai Maharashtra, Jai Bhavani, Jai Shivaji. Thank you. Jai Shivaji. Wonderful. So, Pradeep ji, the election commission has ruled. By the way, this is for the production team. Why am I getting that blue strip in between the scrolls and our picture? I mean, what is going on? Have you guys changed the size of the frame again? What's going on here? Can somebody please take a look at that? Ji, maine aapko message bhi bheja tha, very unfortunately, look what happens. When you grow old, nobody takes you seriously. That's exactly what has happened to me. I've sent a message, aur ye to aapne aur bhi bada diya ji isko. Ye kar kya rahe hain aap? Thank you so much. So nice of you. So Pradeep ji, the MSP is one thing which is really going to help the Congress. जो उन्होंने बोला ना कानून लाएंगे MSP के लिए, मैं उम्मीद करता हूँ that they stick to it. कि ऐसा नहीं है कि हिल जाए वहां से. Let's go ask Mr. Bharat Singh. Bharat Singh ji, नमस्कार. जी नमस्कार. नमस्कार सर. नमस्कार. नमस्कार. बड़े दिनों के बाद आपसे मुलाकात हो रही है, आप बहुत बिजी हैं मैं मानता हूँ,
आजकल कांग्रेस की गुड्डी चढ़ी हुई है हर जगह पे, हर जगह पे सिर्फ बोलबाला सिर्फ आप लोगों का है। बाय द वे कांग्रेचुलेशंस टू ऑल ऑफ अस टू। यहीं पर आपने कहा था और हम भी बड़े दिनों से कह रहे थे कि अमेठी से राहुल गांधी ही लड़ेंगे, और मुझे ऐसा लग रहा है बहुत जल्दी लड़ने वाले हैं, बहुत जल्दी नॉमिनेशन पेपर फाइल होने वाले हैं। तो बहुत बहुत मुबारक हो सर, उसके बारे में कुछ कहना चाहेंगे? और राय बरेली से भी सस्पेंस है कुछ, भरत सिंह जी? मैंने देखिए राजीव जी, मैंने पहले ही कहा था कि बहुत अच्छी न्यूज आएगी, बहुत बढ़िया न्यूज आएगी, जो सामने वाले हैं उनकी धड़कनें रुक जाएंगी, ये मैंने पहले ही कहा था। और समय आने पे उसको उजागर भी हम करेंगे, और कल शाम तक का इंतजार करिए, दोनों सीटों पे दोनों अच्छी न्यूज आएगी और बहुत ही मजबूत कैंडिडेट आएंगे कांग्रेस पार्टी से। अब देखिए नाम नहीं ले रहे सर, नाम भी ले लो, भरत सिंह जी ऑफिशियली। जी ऑफिशियली क्या, जब तक ऑफिशियली डिक्लेयर नहीं होता है, और हमारी पार्टी के हाईकमान खड़गे जी अध्यक्ष हैं और केसी सी वेणुगोपाल जी महासचिव हैं, तो वो अनाउंस करते हैं, लेकिन जो उम्मीद आप कर रहे हैं वो उम्मीद पूरा देश कर रहा है, पूरा कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ता कर रहे हैं, और मुझे लगता है कि वो उम्मीद पूरी हो। फैंटास्टिक जी प्रदीप जी, भरत सिंह जी, सैम पिट्रोडा का जिस प्रकार से उन्होंने कहा कि यूएस में इनहेरिटेंस टैक्स होगा 55% टैक्स लेकर सरकार अपने पास जमा कर लेगा, 45% बच्चों को मिलेगा इनहेरिट करने वाले, तो क्या ये बार बार जो प्राइम मिनिस्टर मोदी कर रहे कि आप वो इंप्लीमेंट करने वाले हैं? आप गरीब लोग जो महिलाएं उनके मंगल सूत्र में भी आपका नजर है, स्त्री धन पे भी उनका नजर है, एक्सरे मशीन कांग्रेस का है, एक्सरे मशीन से पूरे ढूंढ के निकालेंगे और पूरा धन स्टेट में जमा होगा, क्या ये जो प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं उसमें कोई सच्चाई है? देखिए ये बहुत ही हास्यपद समझा जाएगा, हमारे देश के इतिहास में जितने भी प्रधानमंत्री हुए हैं अभी तक पहली बार ऐसा कोई प्रधानमंत्री आया है जो देश की माता बहनों का मंगलसूत्र छीनने की बात कर रहा है। इसके पहले जितने भी प्रधानमंत्री हुए कम से कम इस तरह से इस घटिया स्तर के जो है वक्तव्य नहीं दिए हैं जिस तरह से देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने दिया है। कम से कम उनको इसका गरिमा रखना चाहिए था, उनको यह समझना चाहिए कि मंगलसूत्र की कीमत क्या होती है। वो कहता कि आप निकल, कांग्रेस का पॉलिसी है, प्राइम मिनिस्टर मोदी कह रहे हैं कि आपका पॉलिसी है, आप निकालने वाले, आपका ध्यान है केंद्रित मंगलसूत्र और श्रीधन पे। देखिए जो जैसा करता है उसकी सोच वैसे ही होती है। देश के प्रधानमंत्री ने इस देश की मां बहनों का एक एक पाई पाई निकलवा लिया नोटबंदी करके, तो उन्हें इसका ज्यादा अनुभव है। कांग्रेस पार्टी ने कभी इस तरह से तो नहीं किया है। हाँ, कांग्रेस पार्टी के नेता श्रीमती इंदिरा गांधी, आप याद करिएगा कि जब लड़ाई हुई थी और उस समय उन्होंने अपना पूरा गहना दान कर दिया था, और पूरे देश की मुझे लगता है बहुत सारी माताएं बहनों ने उस समय जो है दान किया था। तो मुझे लगता है कि जो दान किया है, जो देश के लिए सब कुछ देने के लिए तैयार था, वो पार्टी कांग्रेस पार्टी है जिसने हमेशा जो है अंग्रेजों की गुलामी की है, जो है मुखबिरी की है, उसी पार्टी से और उसी संस्था के संस्थापकों से में से ये आते हैं नरेंद्र मोदी जी। तो उनकी सोच वैसी है क्योंकि इन्होंने अभी तक हमेशा लोगों से छीना है, देश की जनता से छीना है। जैसे कि मैं सुन रहा था कि राजीव जी बैठे थे, भाजपा के प्रवक्ता, शिवसेना के प्रवक्ता बैठे थे, जब उन्होंने कहा कि 8,000 रुपए की कुछ बात आई, तो मैं इतना ही सुना कि भैया 8,000 वो तो महीने का दे रहे हैं, आप साल का 6,000 रुपया देख के तो ढिडोरा पेट रहे थे कि नरेंद्र मोदी जी किसानों को 6,000 रुपया देते हैं, खाते में जाता है। अरे हम तो महीने का जो है खाते में 8,000 डालेंगे, तो इनको इतना टेंशन आ गया है। देखिए सारा मामला यहाँ फंस गया है, नरेंद्र मोदी जी और पूरी भाजपा इससे घबरा गई है। जो हमारा घोषणा पत्र आया, जिस तरह से हमने घोषणा पत्र में एक तरह से देश की जनता से वादा किया है कि 1,00,000 जो है गरीब महिलाओं को जाएगा, 1,00,000 रुपया जो है वो जो पढ़े लिखे लोग हैं वो जब तक नौकरी नहीं मिलती है उनको जाएगा, और ऐसी 3-4 योजनाएं जो हमने लाया है, और एमएसपी सर, एमएसपी सबसे बड़ी बात है, एमएसपी किसानों के लिए एमएसपी का जो हमने प्रावधान किया है, वो उसको देख के देश के प्रधानमंत्री एकदम घबराए हुए हैं और पूरी भाजपा घबराई हुई है। तो इसलिए उनको मनमोहन सिंह जी का भाषण याद आ गया, इसलिए उनको मनमोहन सिंह जी का 2013 का भाषण याद आ गया, उनको अब सब याद आएगा। आप देखिएगा पहले फेज के चुनाव में जिस तरह से
मुझे लगता है भाजपा को एक 15-20 सीट तक ही मिल रही है, 102 सीट पे 15-20 के ऊपर ही सिमट रही है भाजपा। मैं बता रहा हूँ आपको, देख लीजिए, ये भी एकदम जोड़ लिख के रख लीजिएगा, 15-20 से ऊपर नहीं जा रहे हैं। और उनके ये उनके अपने जो है सूत्र ये बता रहे हैं, जो उन्होंने सर्वे करवाया है वो बताया, उसके बाद डायरेक्टली प्रधानमंत्री ने अपना पूरा रुख है ना वो चेंज कर दिया है। और रुख चेंज कर दिया है दो चीज पे, कि देश की महिलाओं का, माता बहनों का मंगलसूत्र गिरवी हो जाएगा, उसके बाद में सीधा सीधा एक देश का प्रधानमंत्री कम से कम इस स्तर तक नहीं बोलना चाहिए। मुझे लगता है कि गरिमामय पद है, पोस्ट है, उस पद पे जो बैठा है देश की हर जात वर्ग के लोग उनके अपने होते हैं, लेकिन पहला देश का प्रधानमंत्री है जो एकदम सीधा ये कहता है कि मुसलमानों को दे दिया जाएगा। अरे भाई, देश के मुसलमान भी इसी देश के लोग हैं, इसी देश के वोटर हैं, जो आपको भी शायद वोट करते होंगे। आप इतना घबराइए मत, इतना परेशान मत होइए। हम अभी तुरंत जेल वोल में नहीं डालने वाले हैं, अभी समय है, वक्त है, 4 महीना, 2 महीना, 1 महीना, 1.5 महीना है, अभी रुकिए, उसके बाद सब पता चलेगा। पर भरत सिंह जी, धर्म निरपेक्षता, सेक्युलरिज्म, कांग्रेस, बीजेपी का कहना है कांग्रेस हमेशा धर्म निरपेक्ष का बात करते हैं, सेक्युलरिज्म का बात करते हैं, और सेक्युलरिज्म बात करते करते मनमोहन सिंह जी का वो स्टेटमेंट आता है कि इस देश का रिसोर्सेज पहले हक मुसलमानों का है। तो क्या ये अन्याय नहीं है पूरे देश को, पूरे जो हिंदू मेजोरिटी है, अलग अलग बाकी जितने रिलीजियस है, रिलीजियस उनपे क्या अन्याय नहीं है जब आप सिर्फ मुसलमानों की बात करते हो? यही बीजेपी का कहना है, यही नरेंद्र मोदी जी का कहना है कि आप सेक्युलरिज्म की बात करते हो फिर आप मुसलमान का बात बीच में डाल देते हो, तो ये अपीसमेंट, तुष्टिकरण कब तक चलता रहेगा? देखिए नाम्बिया जी, दो चीज आपने जोड़ा इसमें, पहला कि मनमोहन सिंह ने जो बयान दिया था उस पूरे बयान को आप पूरा बयान कहिए, एक बीच का कटिंग करके उसको जो है पेच करके मत बताइए। ये देश के प्रधानमंत्री ने वो जो बीच का कटिंग है कि देश के मुसलमान, उसके पहले उन्होंने कहा कि जो आदिवासी है, जो ST ST है, जो OBC है, उसको लेते हुए देश के मुस्लिम और माइनोरिटीज की भी बात की थी। तो जब पूरा कहेंगे तब जाके वो लगता है कि वो क्या कह रहे थे, और उस वक्तव्य को एक कट करके पेस्ट करके उसको जो है देश के प्रधानमंत्री जनता के सामने, देश के सामने ला रहे हैं। तो मुझे लगता है ये कहीं ना कहीं गलत है। और दूसरी चीज, आपने कहा एक विशेष जाति धर्म को, आप बताइए कहीं भी 2013 की बात को, 2013 से लेकर 2014 में जब इनकी सरकार आई है, ये 10 साल में नरेंद्र मोदी जी या भाजपा ये बताए कि हमने जो है सभी जाति धर्मों को लेके चला है कि सिर्फ विशेष विशेष करके एक वर्ग को लेके चला है? भाजपा ये क्यों कहने में शर्म कर रही है कि सिर्फ और सिर्फ जो है हम एक विशेष वर्ग के लिए है? ये खुलकर देश के प्रधानमंत्री क्यों नहीं कह रहे हैं? आज भी जब वो कह रहे हैं, दो ये पहले पेश के चुनाव होने के बाद हार के डर की वजह से मुसलमानों को सब बांट दे देगी, आप ये कह दीजिए ना कि मुसलमानों के साथ मैं नहीं हूं, देश का प्रधानमंत्री जो था मैं अब नहीं हूं, ये भी तो कह दीजिए ना। देखिए दोनों बातें अलग अलग है। देश हमारे जो प्रधानमंत्री उस समय मनमोहन सिंह थे, ये बात को अगर आप देखेंगे, तुष्टिकरण की राजनीति, आप पे आरोप है भरत सिंह जी, तुष्टिकरण की राजनीति में आप पूरे डूबे हुए हो, हमेशा तुष्टिकरण करते हो, अपीसमेंट। वो ये कहते हैं कि तुष्टिकरण की राजनीति कांग्रेस करती है, हम तो शायद हो सकता है उनकी नजर में तुष्टिकरण कर रहे हैं, ये तो पूरे देश में तुष्टिकरण की राजनीति कर रहे हैं, पूरा एकदम देश की जनता को क्या समझते हैं पता नहीं, हिंदू मुसलमान में जोड़ देते हैं, हिंदू मंदिर मस्जिद में जोड़ देते हैं। अरे मैं फिर कह रहा हूँ कि जिस पद पे आप बैठे हैं, जिस कुर्सी पे आप बैठे हैं, वो बहुत ही गरिमामय पद है, कम से कम उसका ख्याल रखिए, उसका मान सम्मान रखिए। आपके प्रवक्ता आपके नेता तो समझ में आता। भरत सिंह जी, पहले शमशान और कब्रिस्तान की बात हुई थी कि कब्रिस्तान में बिजली आ जाती है, शमशान में नहीं आती है, ईद वाले दिन बिजली आ जाती है मुसलमान इलाकों में, दिवाली के दिन बिजली नहीं आती, ये सब भी कहा गया था पिछले चुनाव में। लेकिन यहाँ पर दो चीज़ें हैं, पहले एक सवाल पूछ लेता हूँ, उसके बाद दूसरे पे आऊँगा। डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी का आज भी एक नया इंटरव्यू आया है जिस पे उन्होंने चाइना के ऊपर बहुत बड़ी बात करी है। उन्होंने कहा कि भाई 4,300 के करीब हम लोगों की ज़मीन जो है वो चाइना हड़प चुका है, इसके ऊपर कोई बात नहीं कर रहा है। उन्होंने ये भी कहा जो हमारी फौज है उसको हुक्म दे दिया गया है चाइना जो भी करे आपको कुछ नहीं करना है, ऐसा डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी ने कहा है। और साथ में उन्होंने ये भी कहा है कि आज की जो सरकार है उसने देश के साथ धोखा किया है और इन सबको जेल में होना चाहिए। ये तो भारतीय जनता पार्टी के MP है ना सर, डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी, वो ऐसा बोल रहे हैं? नहीं,
नहीं, वो लग रहा है कि कांग्रेस के एमपी बन गए हैं, वो भाजपा कुछ दिन के बाद कह देगी, शायद 2-4 दिन या 10 दिन के बाद, कि वो तो कांग्रेस के एमपी हो गए हैं, वो कांग्रेस की भाषा बोल रहे हैं, कांग्रेस के साथ चले गए, बोल सकते हैं देश के प्रधानमंत्री, ये हम नहीं कह रहे हैं। देखिए सच का जो आईना होता है ना, वो दिखाया जा रहा है, और वो जो जब वो दिखाता है कोई व्यक्ति, तो वो दुश्मन होता है, चाहे वो सत्यपाल मलिक हो, चाहे वो सुब्रमण्यम स्वामी जी हो, चाहे वो कोई भी हो, जब वो जब जब दिखाएगा तब उसके जो है उसके यहाँ पे देखिएगा, शायद वो कल या परसों उनके यहाँ पे ईडी वीडी पहुंच जाएगी, तो वो समझे। लेकिन सर वो तो पहले भी पहुंच चुके, उनको कुछ नहीं होगा, सुब्रमण्यम स्वामी को कुछ नहीं होगा जी, नहीं वो कुछ नहीं होगा, कुछ होता नहीं है, कुछ होता नहीं है, एक दबाव बनाया जाता है और ये दिखाया जाता है कि हमारे खिलाफ मत बोलो, क्योंकि मैं पुतिन हूं और मैं जो है उसी हिसाब से काम करूंगा। एक और चीज है सर, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यही चीज राहुल गांधी जी ने भी कही है कई बार, चाइना को लेकर के, और उसके बाद भारत के ग्रोथ रेट को लेकर के, जीडीपी का जो ग्रोथ रेट पिछले क्वार्टर में 2023 के लास्ट क्वार्टर में 8.6% का बताया गया था, उसके ऊपर डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी ने यह कहा है कि अगर आप बेस ईयर जिस साल से आप कैलकुलेट कर रहे हैं, अगर आप बेस ईयर 2000 का लेंगे तो आज की तारीख में ग्रोथ रेट -1.5 है, अगर आप 2014 या 2013 या 12 का लेंगे तो ग्रोथ रेट नहीं है, इट इज एक्चुअली स्टैगफ्लेशन, वी हैव गॉन डाउन, ऐसा करके वो बोल रहे हैं डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी। और उसके साथ में उन्होंने उदाहरण भी दिया है कि यही एक वजह है कि असल में नौकरियां नहीं मिल रही हैं, असल में इंडस्ट्री नहीं बढ़ रही है, असल में रिटेल ट्रेड में कोई ज्यादा इजाफा नहीं हुआ है, एक या दो सेक्टर को छोड़ के। भरत सिंह जी देखिए, सच्चाई आईना दिखाया है, जीडीपी का ग्रोथ रेट का इस देश में जो हो रहा है वो सारा आईना दिख रहा है, और देश की जनता जितनी परेशान है, जितनी हैरान है, वो आप भी देख रहे हैं, हम भी देख रहे हैं, और इसी का असर है कि देश में जो चुनाव हो रहा है, पहले चरण के जितने कम मतदान हुए हैं, वो ये दिखा रहे हैं कि देश में बदलाव का समय आ गया है, अब बदलाव होगा, क्योंकि जो वादे आप करके 2014 में आए थे, पूरा देश ने आपके ऊपर भरोसा किया था, एक तरफा वोट दिया था, लाखों लाखों वोट से आपके कैंडिडेटों को जिताया था, वो कहीं भी हमें उस सुविधा का उपयोग नहीं मिल रहा है, चाहे वो महंगाई हो, बेरोजगारी हो, माताओं बहनों बहनों पे अत्याचार का विषय हो, ये सारे विषय को लेके आई थी बीजेपी, और यही वजह था कि उनको बम्पर वोटों से और बम्पर सीटों से सरकार बनाए, और दो बार मौका, एक बार नहीं दो बार मौका, दोनों मौका पे राष्ट्र हमारी सरकार आएगी, ये सारे चीजों का हिसाब होगा, और चाइना का भी हिसाब होगा, लाल आंखें जो दिखाएगा उसके सामने लाल आंख तरेर करके हमारी सरकार बात करेगी। सर एक चीज तो मैं एज ए फैक्ट बता दूं, इसके पहले के प्रदीप जी अपना सवाल पूछे हैं दर्शकों के सामने, एक मैं फैक्चुअल चीज बता रहा हूं, सब लोगों ने अभी नई जनरेशन ने पता नहीं देखी है कि नहीं, एक पिक्चर आई थी हकीकत, चेतनानंद साहब उसके डायरेक्टर थे, चाइना वॉर के बारे में थी, मेजर शैतान सिंह के बारे में थी, एंड द डिफेंस ऑफ रेजंग ला पास, रेजंग ला पास में 13th कुमाऊं रेजिमेंट के 120 अहिर सारे के सारे रेवाड़ी से थे, मेजर शैतान सिंह को छोड़ करके जो खुद जोधपुर के थे, लास्ट मैन लास्ट बुलेट, 114-115 सिपाही हमारे वीरगति को प्राप्त हो गए, और सामने से उन्होंने तकरीबन 1000 से ज्यादा चाइनीज सोल्जर्स मारे। ये कैसे मालूम पड़ा? 1963 में जब बर्फ पिघली तब जाकर के दिखा, उनकी बॉडीज वहां पर पड़ी हैं और अभी भी हथियार उनके हाथ में थे। उनका जो स्मारक था रेजंगला पास पर, एंड आई एम सेइंग सो ऑफिशियली और आधिकारिक तौर पे बोल रहा हूं, उसको तोड़ दिया गया है और वहां पर नो मैंस लैंड उसको करार कर दिया गया है कि चाइनीज भी पेट्रोल नहीं करेंगे, हम भी पेट्रोल नहीं करेंगे। सर मुझे लगता है इसका इससे ज्यादा बड़ा इशू और कोई हो नहीं सकता है, बताएं सर। देखिए ऐसा है कि उस समय जो बहादुरी हमारे देश के सैनिकों ने दिखाई थी, जैसा आपने कहा कि कितने कम सैनिक हमारे थे और कितने हजारों के तादाद में जो चाइना के सैनिकों को मारा था, तो वो एक जज्बा, एक बहादुरी जो हमारे आज भी जो हमारे सैनिक जो आज बॉर्डर की रक्षा कर रहे हैं, वो तो उसी तरह से लड़ाई लड़ने के लिए माता रखते हैं। और चीन जैसे, चीन तो क्या किसी को भी भगाने का, जो उसको
नेस्त नाबूद करने का मादा रखते हैं, मगर जिस हिसाब से क्या कहते हैं उनको भी एक ऑर्डर मिलता है, वो भी सरकार के इशारों का जो है वक्त का इंतजार करते हैं, लेकिन जब हमारा जब प्रधानमंत्री चाइना से डरता है तो दूसरे से दूसरे का क्या बात करें, वो कैसे कहेंगे। और स्वामी जी सुब्रमण्यम स्वामी जी ने तो बताया, ये राहुल जी कहेंगे तो नहीं मानेंगे, लेकिन सुब्रमण्यम स्वामी जी की तो बात तो मानना चाहिए देश को और भाजपा। भरत सिंह जी, राष्ट्र सुरक्षा राष्ट्रवाद एक अहम मुद्दा है जनरल इलेक्शन में, राष्ट्र सुरक्षा बहुत ही अहम चीज है। आप घटक दल इंडिया अलायंस के वो कहते हैं कि हम अगर सत्ता में आए 2024 में न्यूक्लियर डिसआर्ममेंट होगा, न्यूक्लियर आज हम डिटेरेंट है, एक मेजर फोर्स है आर्मी एयरफोर्स नेवी जो हमारे आर्म फोर्सेस है न्यूक्लियर है, इसलिए पूरे चाइना एक तरफ है पाकिस्तान एक तरफ है, एक भय का वातावरण हमने निर्माण करके रखा है राष्ट्र सुरक्षा के हिसाब से। आप अगर न्यूक्लियर डिसआर्ममेंट सोचेंगे कि हम न्यूक्लियर नहीं रहेंगे, एनर्जी नहीं रहेंगे, हम न्यूक्लियर मिसाइल से डिसआर्म करेंगे, तो ये राष्ट्र सुरक्षा को इफेक्ट करते हैं, तो ये घटक दल के आपको नुकसान नहीं पहुंचेगा पहुंचाएगा ऐसे एक एक बात करके? देखिए कैसा है कि सबका अपना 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 विचार होता है, हम बहुत सारी पार्टियों को लेके जो है एक इंडिया का गठबंधन एक जो है बना हुआ है, तो उसमें सबके अपने विचार होते हैं। कांग्रेस पार्टी का जो विचार है वो मैनिफेस्टो में आपको दिखता होगा, घोषणा पत्र हमने जो दिया है उसमें पूरी तरह से एक आम जनता का, जो राहुल गांधी जी पिछले एक साल तक पदयात्रा किए हैं, करीब उस पदयात्रा में जितने लोग मिले हैं, चाहे वो हर हर कम्युनिटी से जो जितने भी मिले, चाहे किसान नौजवान महिलाएं बेरोजगार शिक्षित सारे लोगों से बैठ के बात किए, उसके बाद में जब पूरे देश का मूड जो देश का मूड था वही हमारे जो है मैनिफेस्टो में आया है, और यही वजह है कि आज बहुत ही लोकप्रिय हो रहा है कि जो घोषणा पत्र है उसे देख के, क्योंकि उनको लगता है क्योंकि कांग्रेस पार्टी में राहुल गांधी जी ने जो कहा है, जहां जहां हमारी सरकारें बनी है वो सारी जगह पे वो जो जो हमने वादा किया था उसको पूरा कर रहे हैं, तो ये देश इसीलिए हिंदू मुस्लिम कर रहे हैं, आशाबंदी है क्या, इसीलिए हिंदू मुस्लिम कर रहे हैं वापस? एकदम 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 उनके पास अब कोई चारा नहीं बचा है, उन्होंने लास्ट ये अपना ब्रह्मास्त्र कहते हैं ना जो भाजपा की नजर में ब्रह्मास्त्र होता है, उन्होंने ब्रह्मास्त्र चला दिया है कि अगर हिंदू मुसलमान कह के अगर हिंदू भाई जो 100 करोड़ के ऊपर हिंदू हैं वो हमारी तरफ आ जाते हैं तो मेरी इज्जत बच जाएगी, टोपी बोलते हैं इज्जत और जो सर पे जो पगड़ी है वो बच जाएगी, लेकिन देश का हर नौजवान हर महिला चाहे वो हर लोग ये समझ चुके हैं, क्योंकि पगड़ी उछालने का काम भाजपा के सांसद भाजपा के मंत्री करते हैं, जिस तरह से उनके एक मंत्री रूपाला ने पगड़ी उछाला राजपूतों का वो पूरा देश देखा और उसी के विरोध में पूरे राजपूत समाज आए हैं, और वो दिख रहा है भाजपा को उत्तर प्रदेश के पहले फेज के चुनाव में, चाहे उत्तर प्रदेश हरियाणा पंजाब और आपका चाहे वो दिल्ली हर जगह, चाहे वो आप राजस्थान ले लीजिए हर जगह, चाहे वो आप गुजरात ले लीजिए हर जगह मध्य प्रदेश ले लीजिए हर जगह, आपको बता रहा हूं कि भाजपा को बहुत तगड़ा झटका लगा है। अगर ये 20 सीट अगर 102 में पा जाए ना तो बहुत बड़ी बात है, 400 चिल्ला रहे थे राजू भाई, शायद मुझे लगता है कि पिछली बार जब मैं आपके साथ बैठा था तब भी मैंने कहा था कि 150 ये पार नहीं हो रहे हैं, बहुत जाएंगे तो 150 जाएंगे, और पूरी इनका एनडीए का जो घटक दल है वो 200 को छूते छूते पसीना आ जाएगा इनको 200 अगर ये पूरा एनडीए मिलकर बना ले तो। मैनिफेस्टो में तुष्टिकरण, मैनिफेस्टो में तुष्टिकरण, कांग्रेस का भी बीजेपी का मोदी साहब का कहना है कि आपका भी जो मैनिफेस्टो में मुस्लिम लीग से बहुत मिलता जुलता है, आज शरद पवार साहब ने भी जो मैनिफेस्टो निकाला उसमें भी तुष्टिकरण का एकदम बुआरा का बार बार तुष्टिकरण की राजनीति और पॉलिटिक्स, सीए पर विचार है, एनआरसी पर उनका विचार अलग है, बोले कि इसको चेंज करेंगे, सीए चेंज करेंगे, एनआरसी चेंज करेंगे, यूएपीए चेंज करेंगे, तो और बहुत सारे आपके दूसरे घटक दल आर्टिकल 370 को रिइंपोज करने वाली बात कर रहे हैं, तो क्या ये तुष्टिकरण नहीं है भरत सिंह जी? तो बार बार बीजेपी कह रहा है कि आप तुष्टिकरण, बोलिए बोलिए। देखिए नामदार जी अगर वो तुष्टिकरण की बात करेंगे तो मैं कहूंगा कि बेरोजगार हमें चाहिए, अगर वो दूसरी बात करेंगे तो बोलेंगे महिलाओं पे हमें जो है, वो जो भी अगर बोलते हैं तो हमें सिर्फ और सिर्फ इसी लाइन पे रहना है कि हमें रोजगार, महंगाई, बेरोजगारी से, ये सारे चीजों से देश की जनता को हमें जो है निजात दिलाना है, ये जो बोलना है जो भाषण में कहना है अपना जितना फ्रस्ट्रेशन निकालना है जितना गुस्सा निकालना है वो भाषणों में निकालते रहें, हम कहीं भटकने नहीं वाले हैं, हम सिर्फ एक ही चीज पे फोकस किए हैं वो है बेरोजगारी पे, वो है
महंगाई पे, वो है भ्रष्टाचार पे, वो है जो है महिलाओं के खिलाफ जो अत्याचार है उसके खिलाफ, ये सारे चीजों पे ही हमारा ध्यान है। ये जो बोलना है जो कर रहा है कर ले, धीरे धीरे इनके सांसद चाहे वो निरहुआ हो, निरहुआ ने नौकरी देने की बात कह दी है, उन्होंने कहा है निरहुआ इनके सांसद जो चुनाव लड़ रहे हैं, निरहुआ भोजपुरी के बड़े सुपरस्टार है, उन्होंने कहा है कि मोदी योगी जी से सीखिए, उन्होंने बच्चा नहीं पैदा किया और इसलिए नहीं किया क्योंकि देश की बेरोजगारी को देखते हुए उन्होंने पैदा नहीं किया, अगर पैदा करते तो शायद उनको रोजगार देना पड़ता, तो इससे अच्छा रोजगार भाजपा दे नहीं सकती। दूसरे इनके एक सांसद जो लड़ रहे हैं वो लल्लू सिंह, वो ये कह रहे हैं, बयान दे रहे हैं कि 272 सीट से कुछ नहीं होने वाला है, अगर आप 400 सीट देंगे तो हम संविधान बदल देंगे, दो हो गए। तीसरा इनकी नवनीत राणा है, वो ये कह रही है कि मोदी मोदी की कोई हवा नहीं है, जो हवा है वो मेरी हवा है, 2019 में मैं इंडिपेंडेंट जीती थी, इस बार मोदी की लहर खत्म हो चुकी है तो आप मुझे जिताइए। तो इसी तरह से बहुत सारे ऐसे बयान जो इनके नेता दे रहे हैं और हमें कुछ बोलने की जरूरत नहीं है, सिर्फ और सिर्फ हमारा पूरा फोकस देश के जो है वो बेरोजगारी। कल आप अच्छी खबर देने वाले हैं, कल आप हमें अच्छी खबर देने वाले हैं अमेठी और रायबरेली से। जी जी, कल आपको शाम को, मुझे लगता है कल शाम तक आपको चैनल पे मिल जाएगा खबर, और मुझे अभी दूसरे एक चैनल पे जाना है। Nice. तो थैंक यू सो मच सर, थैंक यू वेरी मच, ऑलवेज अ प्लेजर टॉकिंग टू यू, नमस्कार सर, थैंक यू। सो प्रदीप जी, द इलेक्शन कमीशन सेज जय भवानी जय शिवाजी, अगर आपने सिर्फ बोला है तो ठीक है, लिखित में नहीं कर सकते, मतलब पोस्टर में नहीं लिख सकते, ऐसा कहा है इलेक्शन कमीशन भी, आई थिंक एवरी डे They are filled with loads of complaint. That's right. तो वो उन्होंने ये कहा कि भैया अगर हम लोग जय भवानी नहीं बोल सकते तो वो लोग जय श्री राम कैसे लिख रहे हैं, क्योंकि वो पीयूष गोयल का जो फ्लोट था उधर स्टेज भी था उसके ऊपर लिखा हुआ था जय श्री राम, जो राम को लाए हम उनको लाएंगे, हम उनको लाएंगे। जी बिल्कुल, तो मतलब दोनों तरफ कानून तो एक ही होना चाहिए ना, अगर वो श्री राम की बात कर रहे हैं, माँ भवानी की बात हो रही है, और माँ भवानी के साथ तो छत्रपति शिवाजी महाराज का नाम हमेशा ही जुड़ा हुआ है। माँ भवानी तलवार जो है उनकी, ये कहा जाता है कि तुलजा भवानी ने खुद अपने हाथों से दी छत्रपति शिवाजी महाराज को, तो महाराष्ट्र में तो कोई किसी को जय भवानी जय शिवाजी कहने से रोक नहीं सकता है, भले वो इलेक्शन कमीशन हो या कोई और कमीशन हो, सी सादी बात है, अगर कोई रोकेगा तो उसको मुंह की खानी पड़ेगी। गॉड ब्लेस यू सर। यस सर, ये देखिए इलेक्शन कमीशन के का नाम लिया और आपको छींक आ गई, इसका मतलब कुछ गड़बड़ है, बिल्कुल गड़बड़ है। आई होप वी आर एबल टू गेट मिस्टर गणेश खानकर वेरी शॉर्टली। डू वी हैव मिस्टर खानकर ऑन द लाइन? ऑलराइट, सो वी जस्ट गेट हिम, आई एम श्योर वी विल जस्ट गेट हिम इन जस्ट अ मिनट। सो प्रदीप जी, गुड न्यूज इन टर्म्स ऑफ द फैक्ट दैट एज फार एज मिस्टर राहुल गांधी इज कंसर्न, राहुल गांधी इज गोइंग टू बी फाइटिंग हिज नॉमिनेशन होपफुली फ्रॉम अमेठी वेरी वेरी शॉर्टली, and there will be a contest finally between Smriti Irani and Rahul Gandhi. That would be wonderful. That would be really and truly wonderful. I would love to see that. I mean, he needs to, but I also believe that if you're fighting for Wayanad, why need to fight for Amethi? And so, theek hai, Raibareli, if Priyanka Gandhi wants to fight, it's good. But why need, आप दो जगह से क्यों फाइट कर रहे हैं? ठीक है, क्योंकि इसलिए क्योंकि and the question will then arise कि आप Wayanad छोड़ेंगे कि Amethi छोड़ेंगे? क्यों, एक जगह तो आपको छोड़नी पड़ेगी। Exactly. और फिर दोबारा वहां पर भी बाई पोल होगा, जो भी है, अगर आप जीत गए तो। अगर आप देखो सर, केरल में राहुल गांधी फैक्टर इज अ बिग फैक्टर, इट्स अ वेरी बिग फैक्टर, एवर सिंस ही फॉट फ्रॉम देयर द कांग्रेस गॉट 19 आउट ऑफ 20 सीट्स, यस ही इज रियली शेकन अप द पिनरायी विजयन गवर्नमेंट, दैट्स राइट, दे आर अफ्रेड ऑफ द वे ही इज फंक्शनिंग, सो दे आर हैविंग ऑनस्लॉट अगेंस्ट हिम, and it is only after they started attacking Rahul Gandhi that Rahul Gandhi told that why he should not be arrested, why two GPs have already been arrested, why CBI enforcement directorate should not raid him. That is a provocation first from the CBI, Pinarayi Vijayan government, and then after that Rahul Gandhi retaliated, but he has been a major factor where he has been able to rally the entire Congress with him. This has never happened. I mean, ek sweep jis prakar se dekhiye sir, Kerala mein 20 seats, प्रदीप जी, यस सर, 20 सीट्स एंड दे गोइंग टू द पोल्स टुमारो। उत्तर प्रदेश में भी कांग्रेस को कितनी मिली है? 17 सीट तो लड़ रही है कांग्रेस, तो मतलब दे हैव अ बिगर स्टेक इन केरला देन दे डू इन, एग्जैक्टली सर, यस यस यस, सी सारी बात है। और उसके बाद भी अब उसके आई रिमेम्बर समरी फ्रॉम आई थिंक इट वाज द समाजवादी पार्टी, वन जेंटलमैन फ्रॉम द समाजवादी पार्टी फ्रॉम गोरखपुर
वेरी आर्टिकुलेट जेंटलमैन हु ऑलवेज कम्स ऑन द शो, उन्होंने ये कहा था कि पहली बार ऐसा हुआ है कि कांग्रेस जो है सेंसिबली काम कर रही है, उत्तर प्रदेश के ऊपर अपनी एनर्जी वेस्ट नहीं कर रही है, उत्तर प्रदेश उन्होंने समाजवादी पार्टी के पास छोड़ दिया है आप देखिए, और वो कॉन्सेंट्रेट कर रहे हैं, फोकस कर रहे हैं अलग अलग जगह पर. बट नाउ द प्रॉब्लम इज इफ राहुल गांधी इज गोइंग टू फाइट फ्रॉम अमेठी, वंस अगेन द एंटायर अटेंशन ऑफ द कांग्रेस विल शिफ्ट टू उत्तर प्रदेश, वंस अगेन दैट मींस एडवांटेज बीजेपी. तो आप बाकी जगह पर आप फोकस नहीं कर पाएंगे. ही कुड बेस्ट डू गो एंड कंसोलिडेट ऑन दोस एरियाज विद इलेक्शंस आर लेफ्ट एंड व्हिच कांग्रेस हैज अ चांस ऑफ डूइंग इट इन अ बिग वे. आई मीन ही शुड बी कंसंट्रेटिंग इन द नेक्स्ट फेजेस ऑन दोस एरियाज. जैसे आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है, जैसे फॉर एग्जांपल राजस्थान. बिल्कुल राजस्थान में वोट शेयर में डिफरेंस एग्जैक्टली 1.4% का था. एग्जैक्टली सर, बीजेपी और कांग्रेस के बीच में. यस यस. अब वहां पर अगर आप फोकस करें, अपना ध्यान वहां पर केंद्रित करें, तो कुछ बन सकता है. मध्य प्रदेश में भी, मध्य प्रदेश में ऑफकोर्स द डिफरेंस इन वोट शेयर वाज क्वाइट अ लॉट, बट देयर आर सर्टेन एरियाज ऑफ मध्य प्रदेश जहां पर कांग्रेस स्ट्रांग है, वहां पर अगर आप कॉन्सेंट्रेट करें तो हो सकता है कि बीजेपी का गणित यू नो शायद बिगड़ जाए. और महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में जो स्थिति है बहुत फ्लूइड है साहब, इट कैन गो आइदर वे. और आई डोंट सी द कांग्रेस कैंपेन हैपनिंग हियर प्रदीप जी. दैट इज द थिंग दैट इज वरिंग. द कांग्रेस हैज लेफ्ट दिस एज यू से, उत्तर प्रदेश में समाजवादी को छोड़ दिया, इधर उद्धव ठाकरे शरद पवार पे छोड़ दिया. सो दे इनफैक्ट दे आर एंटायर रैंक एंड फाइल इन महाराष्ट्र इज रैटल्ड बिकॉज राहुल गांधी इज नॉट पेइंग मच अटेंशन हियर. और सबसे बड़ी बात क्या है, बार बार हर मुद्दे पर बोलते हैं उनको छोड़ दो, उनपे छोड़ दो, लेट देम, लेट उद्धव ठाकरे, वी नीड देम, वी नीड शरद पवार, वी नीड उद्धव ठाकरे, दिस काइंड ऑफ एटीट्यूड जहां उन्होंने हर चीज. दूसरी चीज क्या है, उद्धव ठाकरे को हैंडल. बिल्कुल बिल्कुल दुरुस्त बात है. और दूसरी चीज क्या है कि मुंबई में, मुंबई कांग्रेस है कहां पे? आई मीन वर्षाताई गायकवाड़ इज मोर कंसर्न्ड अबाउट हर ओन सीट, कि यार मेरी सीट पे ये बंदा आ गया है शिवसेना का, उद्धव ठाकरे की सेना का, मेरा क्या होगा ना. एंड द प्रेस्टिजियस सांगली सीट, जो सांगली सीट उनका प्रेस्टिजियस सीट है, वो भी उद्धव ठाकरे जी ने ले लिया है. सो द एंटायर डिसग्रंटलमेंट इज देयर विद इन द रैंक एंड फाइल ऑफ कांग्रेस की क्या हो गया रहा है. एंड जब भी कंप्लेन लिखे हाई कमांड के पास जाएंगे, हाई कमांड सेंड देम बैक, जस्ट नो डील विद देम एंड वी नीड देयर सपोर्ट. इट इज एज इफ दे हैव सरेंडर्ड. यस एग्जैक्टली. तो लेट्स गो अक्रॉस टू गणेश खानकर साहब. बड़े दिनों के बाद हमारे बहुत ही अच्छे मित्र और मुझे लगता है भारतीय जनता पार्टी के सबसे सक्षम और विद्वान प्रवक्ता गणेश खानकर जी इस वक्त हमारे साथ हैं. गणेश खानकर जी नमस्कार. सर नमस्कार. नमस्कार सर. नमस्कार. नमस्कार. जय भवानी जय शिवाजी वंदे मातरम. जय भवानी जय शिवाजी वंदे मातरम. जय सियाराम सर. सर जय सियाराम. क्या लग रहे हैं सर. जय श्री राम. क्या बात है सर. बृहस्पति के कपड़े पहन करके क्या लग रहे हैं. बिल्कुल वैसे भी आज बृहस्पतिवार है. पीला रंग. आज गुरु गुरु के कपड़े पहने. बिल्कुल सर. दिखाएं. दिख रहा. बहुत बहुत ही जबरदस्त. ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम सह गुरुवे नमः. जबरदस्त. तो सर ये बताएं कि महाराष्ट्र को क्या कांग्रेस ने छोड़ दिया अपने हाल पे, कि भाई जैसे प्रदीप जी अभी बता रहे थे, कोई भी उनको उनके हाईकमांड के पास, कांग्रेस हाईकमांड के पास कंप्लेंट लेकर के जाता है, वो कहता है यार उद्धव जी देख लेंगे, शरद पवार जी देख लेंगे, तो कांग्रेस के अंदर तो लोग तिलमिला रहे हैं, कह यार ये क्या है. आपको क्या खबर आई है सर अभी तक गणेश खानकर जी? बस जो कुछ भी आ रहा है वो बड़ा अच्छा ही आ रहा है. और राजीव जी, मैंने बहुत पहले आपके शो में ये कहा था जब रेनेसेंस में इंडी अलायंस की मीटिंग हुई थी, और याद कीजिए शायद उसी दिन शाम को मैं आपके शो में था जी. जब हम बात कर रहे थे तभी मैंने कहा था कि राजीव जी थोड़ा रुकिए, और नंबियार जी बहुत उत्साहित थे कि इन सारी बैठकों में इतनी पार्टियां एक साथ आई है और उन्होंने ये बात कही है. तो मैंने नंबियार जी से कहा था कि नंबियार जी थोड़ा रुकिए, ये तो शुरुआत है, जैसे जैसे चुनाव नजदीक आएगा इनमें से कोई एक दूसरे के साथ नहीं रहेगा, सारे एक दूसरे को छोड़कर चले जाएंगे. महाराष्ट्र की जो बात आप कर रहे हो, तो महाराष्ट्र में कांग्रेस की स्थिति बड़ी बिकट हो चुकी है. वे पूरे देश भर में कुछ साथी उनको छोड़कर चले गए जी. अब जो लोग छोड़कर चले गए उनमें बचे सिर्फ शरद पवार और उद्धव ठाकरे, उनमें से वो किसी को नाराज करने की तैयारी में नहीं है. यदि हम देखते हैं तो जहां पर 6 के 6 सीट कभी मुंबई में कांग्रेस ने जीती थी, दो बार लगातार. हाँ, दो बार जी. 2004-2009 जी. यानी ये सोचिए कि जब इंदिरा जी की हत्या हुई थी, इफ आई एम नॉट रॉन्ग राजीव जी, 1984 की बात है जी,
तो 6 में से 5 ही सीट जीती थी, डॉक्टर दत्ता सामन भी चुनकर आए थे मुंबई से, लेकिन 2004 और 2009 इन दोनों समय पर कांग्रेस ने 6 के 6 सीटें जीती थी जी। आज देखिए कि उद्धव ठाकरे और शरद पवार जी को साथ में रखने की उनकी कवायद ने उनकी पार्टी की स्थिति बड़ी गंभीर कर दी है। मुंबई में बमुश्किल वो 2 ही सीटें लड़ने जा रहे हैं, 2 ही सीटें, एक उत्तर मध्य की जिसकी आज उम्मीदवार बन गई वर्षा गायकवाड़ जी। और उत्तर मुंबई जहां आज भी कोई उम्मीदवार उनका तय नहीं हो रहा है। तो मुझे लगता है कि पूरे महाराष्ट्र में मराठी में कहावत है, फरफटक जानू, यानी उनके पीछे लग्गू होकर जाने के सिवाय अब उनके पास कोई रास्ता नहीं बचा है। वरना वो भिवंडी की सीट जो वर्षों से कांग्रेस के साथ थी, वह सीट उन्हें राष्ट्रवादी सीट को देनी पड़ी। उसका यही नतीजा है कि अब उनके पास कोई चारा बचा नहीं है, उनको ये चलाना ही पड़ेगा जी। खानकर साहब, जो बहुत बड़ा मोदी जी एंड बीजेपी इज नोन फॉर राष्ट्र सुरक्षा राष्ट्रवाद, ये जो एजेंडा मैनिफेस्टो लेके आए हैं कांग्रेस एंड जो लेफ्ट का मैनिफेस्टो है कि न्यूक्लियर डिसआर्ममेंट, हम न्यूक्लियर पावर नहीं हराना चाहिए, सत्ता में आएंगे तो हम लोग न्यूक्लियर डिसआर्ममेंट करेंगे हमारे, तो क्या आपको नहीं लगता कि ये राष्ट्र सुरक्षा में बहुत बड़ा प्रश्न है ये इंडिया अलायंस का इस प्रकार से मैनिफेस्टो में लिखना कि हम डिसआर्ममेंट करेंगे, न्यूक्लियर डिसआर्ममेंट करेंगे हम, तो ये आज मोदी जी का वही है कि हमने राष्ट्र सुरक्षा में कभी कॉम्प्रोमाइज नहीं किया, ये आप कैसे देखते हो न्यूक्लियर डिसआर्म का जो विषय है मैनिफेस्टो में? एक तो नंबियार जी जो सत्ता में नहीं आने वाले उनके मैनिफेस्टो को बहुत सीरियसली नहीं लेते, दूसरी बात जो देश के प्रति गंभीर नहीं है, यदि देश के प्रति गंभीर होते तो साहब राफेल की क्वालिटी पर हम चर्चा करते, हम राफेल न ले इसके लिए जो कांग्रेस ने उस समय जो हरकतें की वो बिल्कुल बचकानाए हरकतें थी। देश की सुरक्षा के साथ किसी तरह का कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होता। याद कीजिए जब बांग्लादेश की लड़ाई के समय संसद में चर्चा हुई तो अटल जी ने इंदिरा जी की तारीफ की थी, हम पूरी तरह से सरकार के साथ में थे। ये वही कांग्रेस पार्टी है जब चीन के साथ कुछ बातें होती है तो अपनी ही सरकार के खिलाफ खड़े होते हैं, यह वही कांग्रेस है। देश में यानी उत्पाद संरक्षण के उत्पाद जो हम विदेशों से मंगाते थे तुलना में आज उसका उत्पादन भारत में ही हम कर रहे हैं, इसके बावजूद यदि हम देश में उसका उत्पादन करें तो वह कांग्रेस को अच्छा नहीं लगता है। जिस तरह की बचकना हरकत है और बचकना स्टेटमेंट उनके नेताओं की आती है, मुझे पता नहीं भविष्य में देश के बारे में कांग्रेस की क्या सोच है। और इसीलिए स्वाभाविक है उनकी तरह से प्रतिक्रिया आना, इसमें कोई आश्चर्य नहीं है। और मैं आपको बता दूं कि गए 10 साल में विपक्ष में रहने के बाद में देखिए हम भी सत्ता से बाहर थे, 2004 में सत्ता चली गई, 2014 तक हम विपक्ष में बैठे थे, लेकिन कभी देश हित के बारे में हमने सौदा या देश हित के बारे में कभी कॉम्प्रोमाइज करने की भूमिका में हम नहीं आए। देश के बारे में हम तब भी सजग थे, आज भी सजग है। इनफैक्ट अटल बिहारी वाजपेयी जी, राजीव गांधी के वक्त हमारा जो ह्यूमन राइट्स का डेलीगेशन था विच हैड टू प्रेजेंट इंडिया केस इन द यूनाइटेड नेशंस ह्यूमन राइट्स कमीशन इन जिनीवा, उसमें अटल बिहारी वाजपेयी ने उसका नेतृत्व किया था। आई रिमेंबर सलमान खुर्शीद वाज मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर एक्सटर्नल अफेयर्स वाज रिपोर्टिंग टू अटल बिहारी वाजपेयी, और बाद में वाजपेयी जी ने ये कहा था कि पाकिस्तान और अन्य देशों के जो वहां पर मंत्री आए हुए थे वो कहते भाई तुम तो विपक्ष के हो, तुम यहां पर कैसे हो, कब मैं तो हूं। यही फर्क है, हम हिंदुस्तानी हैं, वी आर इंडियंस हियर, भारतीय हैं। सर नरसिंह राव जी ने भेजा था जी, नरसिंह राव जी ने भी भेजा था, करेक्ट, नरसिंह राव जी ने भी भेजा था ना सर? जी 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 भेजा था। लेकिन सर यहाँ पर एक और चीज है, आपने अभी वर्षा गायकवाड़ जी की बात करी, अब वर्षा गायकवाड़ जी का तो नाम आ गया लेकिन बीजेपी की तरफ से अभी तक नाम नहीं आया सर, क्या पूनम ताई वापस लड़ रही है, नहीं लड़ रही है, आशीष शेलार जी लड़ रहे हैं, कौन लड़ रहा है सर ये भी बता दें, अभी आपको तो खबर होगी, आपका आपका प्रेडिक्शन बहुत जबरदस्त होता है और वैसे भी आज लेकिन आज, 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 गुरु का, आज गुरु का रंग पहना हुआ है सर, बस आप बता ही दीजिए। नहीं नहीं ऐसा है राजीव जी कि मैं पार्टी का प्रवक्ता हूँ,
मैं पार्लियामेंट्री बोर्ड का ना तो मैं मेंबर हूँ और ना ही मैं इस वक्त आपसे कोई इस विषय में कोई आपको मैं बात कह सकता हूँ। मैं जैसे ही मुझे कोई खबर मिलेगी मैं सबसे पहले आपको बता दूंगा जी। लेकिन जरा देर हो गई सर, बड़ी देर हो गई है। आपका भविष्यवाणी बहुत जबरदस्त होता है, भविष्यवाणी कीजिए। लेकिन बड़ी सर बड़ी देर हो गई है क्या, इतना इतनी देर क्यों लग रही है सर अनाउंसमेंट, अब तो हो जाना चाहिए। कभी कभी थोड़ा मजा देर में भी होता है ना राजीव जी, थोड़ा मजा आप ही लीजिए। चलिए मजे लेते हैं सर, ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन आप ये बताएं, आरोप आप पर ये लग रहा है मोदी जी पर के कांग्रेस का मैनिफेस्टो देख करके भारतीय जनता पार्टी इतनी डर गई कि वापस हिंदू वर्सेस मुस्लिम पे आ गई। गणेश ठाकुर साहब, नहीं देखिए सर, ऐसा है कि हमारे मैनिफेस्टो की तैयारी कांग्रेस ने कब की हमें मालूम नहीं, हमने बहुत पहले तैयारी की थी। हमने देश भर से जनता से सुझाव मांगे थे, हमने देश भर से जनता से वो क्या सोचते हैं, विकसित भारत की कल्पना यानी 2047 में भारत क्या होना चाहिए, भारतीय विकसनशील देश न रहते हुए ये विकसित देश बनना चाहिए, इस तरह की हमने कल्पना की, हमने उस पर काम करना शुरू किया। और आप देखते भी होंगे कि विकसित भारत के लिए अब इस देश का युवा उत्साहित है। यह केवल भारतीय जनता पार्टी या मोदी जी की सोच नहीं रही, अब पूरे देश में 2047 में ये भारत कैसे होना चाहिए, ये भारत किस तरह से विकसित भारत के रूप में दुनिया के सामने आए, इसकी अब लोग चर्चा लोगों ने करना प्रारंभ कर दिया है। अब जब हम 2047 के भारत की बात करते हैं तो देखिए कांग्रेस के मैनिफेस्टो को यदि आप ध्यान से पढ़ेंगे या ध्यान से देखेंगे तो देश की अर्थव्यवस्था को लेकर वो कितने गंभीर है ये आपके ध्यान में आएगा। कभी हम 11वें नंबर पर थे, आज हम 5वें पर आए, 5वें से हम 3री पर छलांग लगाने के लिए जब जा रहे तो ये 3रे नंबर की छलांग, देखिए ये देश 3रे नंबर पर यदि जाएगा तो 3रे नंबर पर जाने के बाद में आप क्या सोचते हैं, दुर्भाग्य से कांग्रेस ये बता नहीं पाई अपने मैनिफेस्टो में। जबकि भारतीय जनता पार्टी के मैनिफेस्टो में यदि आप देखेंगे तो हमने 2047 के भारत को ध्यान में रखकर हमने काम करना प्रारंभ कर दिया है। हम केवल बात नहीं करते तो हमने प्रारंभ कर दिया है। इसके पहले भी राजीव जी बहुत सारी चर्चाओं में मैंने आपसे कहा था कि भारतीय जनता पार्टी कोई भी निर्णय ये केवल और केवल किसी एक व्यक्ति के लिए और किसी को अच्छा लगे इसलिए ये नहीं होता है। हमारी राजनीतिक सोच बहुत पहले तय हो चुकी थी, हम अंत्योदय की योजना पर काम करते हैं जी, अंत्योदय की योजना पर जी, जिसमें आम आदमी ये हमारे केंद्र में है, जो निचले स्तर का व्यक्ति है वो हमारे केंद्र में है, उस आम आदमी के लिए भी काम करना है, साथ में देश की सुरक्षा के साथ और हमारे सांस्कृतिक राष्ट्रवाद के साथ हम किसी भी तरह का कोई समझौता नहीं करेंगे। लेकिन गणेश खानकर जी, पहचान है जी, गणेश खानकर जी आप ही के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट और एक जमाने में आपके बहुत बड़े एडवाइजर डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी, उन्होंने कहा है कि चीन ने 4300 स्क्वायर किलोमीटर हमारी जमीन जो है वो हथिया ली है जब से मोदी जी सत्ता में आए हैं। उन्होंने ये भी कहा है कि मोदी की सरकार ने हमारी फौज को हुक्म दिया है कि किसी भी हालत में आपको चीन से लड़ना नहीं है, गालवान वैली इंसिडेंट के बाद। और उन्होंने ये भी कहा है कि इस वक्त मोदी सरकार जो कर रही है चीन को लेकर के वो देशद्रोह से कम नहीं है। ऐसा आप ही के मेंबर ऑफ पार्लियामेंट डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी ने कहा है, मतलब आपके मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे। गणेश खानकर जी देखिए राजीव जी, ऐसा है कि सुब्रमण्यम स्वामी जी बहुत बड़े व्यक्ति है, लेकिन किसी के कितने बातों को हम हा करते रहे ये भी तो कभी सोचना पड़ेगा ना सर जी। अब जब आप ये कहते हैं कि गलवान घाटी की घटना होने के बाद में जो भूमिका भारतीय जनता पार्टी ने ली, मोदी जी ने ली और कांग्रेस ने ली, वो आपके बिल्कुल सामने है, बिल्कुल सामने है ना सर। देखिए ऐसा है कि इस देश में परिवर्तन होते हैं। 1962 में जब चीन ने हम पर हमला किया तब उस समय इस देश में कई निदर्शन नहीं हुए अपने सरकार के खिलाफ, जबकि पूरा देश
ये हमारे जवानों के पीछे खड़ा रहा। कहने के बावजूद नेहरू जी ने उस समय ध्यान नहीं दिया और हमारे मिलिट्री के पास उस तरह के औजार नहीं थे जिनकी आवश्यकता हमें थी, क्योंकि हम हिंदी चीनी भाई भाई के नारे लगा रहे थे। जबकि गए 10 साल में आप देखते होंगे सुरक्षा के दृष्टि से आज हम कितना काम कर रहे हैं। पूरी दुनिया में अब हमारे संरक्षण सिद्धता का लोहा मान चुके हैं। आपको क्या लगता है साहब, हम जिस तरह से अगल बगल में हाथ पाँव पसारते जा रहे हैं, वियतनाम तक को कल हमने अपने हथियार देना प्रारंभ किया दूसरे देशों को, क्या लगता है आपको चीन इन सारी बातों को शांति से देखता होगा? जिस श्रीलंका को अपने कब्जे में लेने की चीन बात कर रहा था, धीरे धीरे श्रीलंका से चीन का कब्जा अब हटते जा रहा है, चीन फिर से वापस हमारे यहाँ आना प्रारंभ हो चुका है। जिस नेपाल में चीन अपने हाथ पाँव पसार रहा था, अब वो नेपाल भी अब धीरे धीरे उसका झुकाव फिर से अपने यहाँ आना प्रारंभ हुआ। उस समय हम सीमा पर चीन को इतना तवज्जो दे सकते हैं, क्या आपको लगता है राजीव जी? देखिए आरोप करना आसान होता है, इसका कोई प्रमाण ऐसा आरोप क्यों कर रहे हैं सर, मुझे तो ये समझ में नहीं आ रहा ऐसा आरोप वो क्यों कर रहे हैं। मतलब क्या कि उनको दोबारा राज्यसभा की टिकट नहीं मिली, उनको इम्पोर्टेंस नहीं दी गई, उनको फाइनेंस मिनिस्टर नहीं बनाया गया, वो तो चाहते थे कि मुझे वित्त मंत्री बनाया जाए। और जितने भी वित्त मंत्री बने हैं अभी तक हिंदुस्तान में, मतलब मोदी जी के आने के बाद, स्पेशली अरुण जेटली साहब, उनका वो तो वकील है, उसको तो कुछ आर्थिक स्थिति के बारे में कुछ मालूम नहीं है। और अभी निर्मला सीतारमन जी के लिए भी उन्होंने बहुत अपशब्दों का इस्तेमाल किया है। क्या हो क्या गया है उनको, मेरी समझ में नहीं आ रहा है। एक जमाने में तो वो बस सिर्फ मोदी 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 किया करते थे, अब क्या हो गया उनको? वैसे ही पूछ रहा हूँ सर, मतलब आई डोंट नो इफ यू आर, अगर आप विलिंग हैं बात करने के लिए। राजीव जी, जी आपको भी पता है कि आप गजलें बहुत सुनते हैं, तो उसमें गजल बहुत पुरानी है, बस उसका मुखड़ा मैं आपको सुना देता हूँ। सर मैं भजन ज्यादा सुनता हूँ, गजल बहुत कम सुनता हूँ जी, बताइए। ठीक है, बोलिए। लेकिन बोलिए ना, बोलिए। मुखड़ा है, प्रदीप जी गाते भी हैं सर, प्रदीप जी बहुत अच्छा गाते भी हैं, सुर में गाते हैं जी। कभी कभी किसी को मुकम्मल जहान नहीं मिलता, बस ये जो मुकड़ा है ना सर जी, इसमें सब कुछ मेरी बात आ गई सर जी। सर क्योंकि गालवान वैली में जैसा प्रदीप जी अक्सर बताया करते हैं, 25 से 40 अपने को 40 के 42 40 के करीब हमारे जवान मरे, और उसके बाद चीन तो अपनी कैजुअल्टी लिस्ट कभी पब्लिश करता नहीं, वो तो रशियन प्रेस एजेंसी के द्वारा मालूम पड़ा कि असल में चीन के कोई 78 जवान मर गए थे उसमें 78, और जिसमें से 45 के करीब डेड बॉडीज तो हम लोगों ने चीन को वापस हैंड ओवर करी। तो अब मेरा ये कहना है कि वहां पर अगर हमारे जवानों को ये पूरी छूट थी कि अगर कोई सामने से आए तो आपको मुंह तोड़ जवाब देना है, तो ये ऑर्डर विड्रॉ क्यों किया जाएगा? मतलब मैं सोच रहा हूँ सर, ऐसा तो नहीं हो सकता है साहब। जब चीन पूरी दुनिया में अब पीछे चला जा रहा है, तो उस समय दुनिया का ध्यान हटाने के लिए गलवान के बाद में वो शांत बैठा होगा, ऐसा राजीव जी आपको लगता है? दुनिया भर में अपनी धाक जमाने की जो चीन कोशिश कर रहा है जी, उस समय आपको लगता है कि चीन शांत बैठेगा? जब भारत का प्रभुत्व बढ़ते जा रहा है, हमारी संरक्षण सिद्धता को बढ़ते जा रहा है, हम अरुणाचल से लेके कश्मीर तक पूरे रास्तों का हम जाल बिछाते जा रहे, जहां सीमा पर जाने के लिए रास्तों का नेटवर्क अपने पास नहीं था, हमने उसे फिर से तैयार करना प्रारंभ कर दिया। क्या लगता है आपको, उस समय चीन शांत बैठेगा? अरुणाचल प्रदेश के बारे में चीन की क्या भूमिका है ये भी आप जानते हो, उन्होंने तो हमारे गांव के नाम चेंज कर दिए अरुणाचल प्रदेश, उन्होंने मैप इशू किया उसमें तो चीनी नाम लगा दिए उन्होंने अरुणाचल प्रदेश को लेकर के। नहीं वो तो करेंगे ना भाई, वो चीन है, चीन तो हमें भी करना चाहिए ना सर। ताइवान को भी अपने साथ लेना चाहता है, चीन का अधिकार मंगोलिया पर भी है सर, जो ईस्ट तुर्कमेनिस्तान है। मैं आपको एक छोटी सी बात बताता हूँ, उसके बाद प्रदीप जी पूछेंगे आपको, प्रदीप जी बड़े रेलेवेंट क्वेश्चन पूछते हैं, मैं जरा डाइवर्ट हो जाता हूँ क्योंकि ये सब्जेक्ट बड़ा इंटरेस्टिंग है सर। जैसे उन्होंने नाम चेंज किए हैं, ईस्ट तुर्कमेनिस्तान जो है जिसको जिनजियांग प्रोविंस कहा जाता है, जहाँ पर ओघर मुसलमान रहते हैं जिनको उन्होंने कॉन्सेंट्रेशन कैंप में रखा हुआ, 1 करोड़ के करीब लोगों को अंदर जेल में रखा हुआ है सर। वहाँ पर 1200 साल पहले सर, वहाँ की जो जबान थी, स्पोकन लैंग्वेज, वो संस्कृत। वहाँ का जो सबसे बड़ा ग्रंथ है वो हमारी रामायण है। तो मेरा ये कहना है कि वो जो ईस्ट तुर्कमेनिस्तान है जिसको ये जिनजियांग प्रोविंस कहते हैं, उस पर तो हमारा हक बनता है ना फिर।
हमें उसको बोलना चाहिए ऐसा कुछ, कोई नाम देना चाहिए उसको बहुत फर्स्ट क्लास सा। अखंड भारत में विश्वास करने वाले हैं, अखंड भारत। क्यों सर? गणेश खानकर साहब आप बताएं। बिल्कुल बिल्कुल अखंड भारत पे विश्वास करता हूँ, इंक्लूडिंग जिनजियांग प्रोविंस सर, इंक्लूडिंग जिनजियांग प्रोविंस ऑफ चाइना। देखिए ऐसा है राजीव जी, विदेश नीति के बारे में भारत की भूमिका आप जानते होंगे जी। जब से भारत ये आजाद राष्ट्र हुआ है, हमने कभी किसी दूसरे राष्ट्र के अंतर्गत विषयों में हस्तक्षेप न करने की अपनी भूमिका रही है। टाइम टू चेंज नाउ, यस ये हो सकता है ना, इसीलिए तो हमने कहा आपकी बार 400 पार जी। तुष्टिकरण खानकर साहब, तुष्टिकरण बार बार मनमोहन प्राइम मिनिस्टर मोदी हाईलाइट कर रहे थे कि कांग्रेस टॉक्स अबाउट सेक्युलरिज्म, धर्मनिरपेक्षता बट ब्रूट्स इन तुष्टिकरण। मनमोहन सिंह जी के स्पीच बार बार मोदी साहब हाईलाइट करके ये बोल रहे कि फर्स्ट रिसोर्सेज, राइट ऑफ रिसोर्सेज इज विद मुस्लिम्स, दैट इज रैटल द कांग्रेस, दैट इज रैटल द कांग्रेस, बोले कि ये तो अलग अलग। तो क्या ये तुष्टिकरण का उच्चतम उदाहरण है जो मोदी साहब ने हाईलाइट कर दिया, और ये सब हिंदुओं के दिल में बैठा हुआ है कि मनमोहन सिंह ने तब ये क्यों बोला फर्स्ट राइट टू मुस्लिम्स? खानकर साहब नहीं, नंबियार जी इसमें मनमोहन सिंह जी की गलती नहीं है। मनमोहन सिंह जी जिस पार्टी के देश में प्रधानमंत्री बने थे उस पार्टी की भूमिका तो लेकर उनको चलना पड़ेगा, उनकी मजबूरी थी। तो कांग्रेस तुष्टिकरण न करे तो क्या करेंगे साहब, इसी साल पे तो उन्होंने 70 साल इस देश पर राज किया ना सर, तुष्टिकरण की नीति पर ही तो किया उन्होंने। दलित समाज को उन्होंने डरा के रखा, मुस्लिम समाज को डरा के रखा, समाज के विभिन्न गुटों में से एक दूसरे के प्रति डर पैदा करके ही तो उन्होंने राज चलाया। और देखिए तुष्टिकरण ये कोई बड़ी बात नहीं है, जब हम आजाद नहीं थे तब भी कांग्रेस में तुष्टिकरण हो ही रहा था ना, आजाद होने के बाद वो तो उन्होंने अपना एक सिरस्ता बना लिया, अपने काम का तरीका बना लिया। इसमें मनमोहन सिंह जी की क्या गलती है, जो कांग्रेस की नीति है उसी को मनमोहन सिंह जी ने आगे बढ़ाया, इसमें कोई नई बात नहीं है सर। बट बार बार एक के बाद एक देखो, आज शरद पवार जी ने अपने मैनिफेस्टो निकाले, शरद पवार जी ने कहा कि हम लोग सीए के ऊपर विचार करेंगे, सीए को चेंज करेंगे, एनआरसी को चेंज करेंगे, यूएपीए को चेंज करेंगे, अग्निपथ स्कीम को स्क्रैप करेंगे। तो आप एक एक मैनिफेस्टो इंडिया अलायंस के देखेंगे तो बार बार आर्टिकल 370 आता है, सीए आता है, एनआरसी आता है, यूएपीए अलग अलग। तो आखिरकार ये मीन्स नेशनल इंटरेस्ट जो मोदी साहब बोल रहे हैं हमेशा, तो हाउ डू यू सी इट, आर दीस पीपल नॉट कंसर्न्ड अबाउट नेशनल इंटरेस्ट? नहीं ऐसा है ना साहब, शरद पवार जी दिल्ली में जाकर कश्मीर के बारे में बात तो करेंगे, लेकिन कश्मीर में कौन सा चुनाव लड़ रहे हैं? सीधी बात है ना साहब कि मैंने जो कहा कि तुष्टिकरण की नीति भारतीय जनता पार्टी की तरफ एक वोट बैंक जब जा रहा है तो बचे हुए वोट बैंक पे हर किसी को अपना हक जमाना है। अब CAA से यहाँ के किसी एक समाज को कोई आक्षेप होने का कोई कारण नहीं है। CAA क्या है, एक तो ये पहले समझना पड़ेगा। धारा 370 के बारे में शरद पवार जी कभी संसद में आज तक उन्होंने भाषण किया होगा मुझे याद नहीं है, मैंने नहीं सुना है। अब धारा 370 के बारे में जब बार बार कश्मीर के कुछ युवाओं की मैं प्रतिक्रिया सुनता हूँ तब ये ध्यान में आता है कि साहब कश्मीर जिस तरह से बदल रहा है वहां लोग पत्थर उठाना अब भूल चुके हैं, पत्थर नहीं उठाते लोग। अब मैंने यही कहा कि उसके बाद जो एक बड़ा तबका जब विकास की दिशा में बढ़ चला है तो बचे हुए लोग यानी कौन फिर, तो जो नाराज है, अब इसको हम तुष्टिकरण कहेंगे तो फिर उसको सेक्युलरिज्म के साथ जोड़ेंगे। इसलिए मैंने कहा कि बचे हुए लोगों को अपने साथ लेने की ये कोशिश है और जो बची हुई पार्टी है वो तो वही करेगी ना, तो उसमें शरद पवार जी करें उसमें क्या गलत है साहब, शरद पवार जी तो करेंगे। खानकर साहब, प्रियंका गांधी राहुल गांधी दोनों का कहना है कि प्राइम मिनिस्टर मोदी इज टोटली वरिड अबाउट आवर मैनिफेस्टो, हमारे मैनिफेस्टो से प्राइम मिनिस्टर डर गया है। हमारे मैनिफेस्टो में जो महालक्ष्मी योजना है, 1,00,000 रुपया महिला को देना, 8,500 रुपया पर मंथ, गेम चेंजर है, एक रेवोल्यूशन है पूरे देश में। आगे जाके फार्मर्स के लिए जो आप नहीं कर पाए, बोले MSP के हम लोग कानून लेके आएंगे, 50% रिजर्वेशन के ऊपर हम लोग करेंगे, और जाके वुमेन्स एम्पावरमेंट के लिए 50% जॉब्स इन सेंट्रल गवर्नमेंट फॉर। तो बोले प्रियंका गांधी इज सेज यू आस्क मी दीज क्वेश्चंस व्हाट वी आर डूइंग फॉर द पीपल, आप मगर हमेशा इंदिरा गांधी रुद्राक्ष माला पहन रखी नहीं, महात्मा गांधी सनातन धर्म के बारे में बात किया। तो हाउ डू यू सी दिस चार्ज ऑफ प्रियंका गांधी राहुल गांधी कि मोदी साहब इज स्केयर्ड ऑफ कांग्रेस मैनिफेस्टो? खानकर साहब ऐसा है कि नंबियार जी बचकानी हरकतों का जवाब नहीं दिया जाता,
अब राहुल गांधी जी, प्रियंका गांधी जी ये कहेगी कि हमारे मैनिफेस्टो से मोदी जी डरे हैं, तो मुझे इस पर सिर्फ हंसी आती है। देखिए, देश भर में हमारे किसानों को हर साल 6,000 रुपये उनके खाते में, क्या आज तक कांग्रेस को सूझा क्या? नहीं ना सूझा। देश भर में संसद में महिलाओं को आरक्षण मिलना चाहिए बात हो रही थी ना, भारतीय जनता पार्टी ने उसे करके दिखाया। तो देखिए, ऐसा प्रत्यक्ष रूप से कहना और उसे जमीन पर लाकर करना, इसमें बड़ा अंतर होता है। जो मोदी जी ने करके दिखाया है, हम केवल बात नहीं करते। देखिए, इस देश में बड़ा परिवर्तन आया है, वो ये है कि जिस परियोजना का देश के प्रधानमंत्री भूमि पूजन करते हैं, उनके ही कार्यकाल में उसका उद्घाटन करने का भी उन्हें मौका मिलता है, जो शायद कांग्रेस के जमाने में नहीं होता था। ये देखिए, देश में हुआ बदलाव है। इसलिए कांग्रेस क्या कहती है, तो मुझे इस पर मैं यही कहूंगा कि मुझे थोड़ी हंसी आती है कि कांग्रेस के मैनिफेस्टो पे भारतीय जनता पार्टी डरी हुई है। लेकिन उन्होंने कहा है कि गणेश खानकर जी, उन्होंने कहा है कि हर एक घर में 18 साल से ऊपर की महिला को 1,00,000 रुपए देंगे महीने साल का, अप्रेंटिसशिप लॉ लेकर के आएंगे कि जिसने डिप्लोमा किया है या ग्रेजुएशन करी है उसको पहली नौकरी पक्की है 1 साल के लिए, वो हम देंगे। गणेश खानकर जी, नहीं, अच्छी बात है, उस पार्टी की ये सोच होगी तो अच्छी बात है, उसे प्रत्यक्ष रूप से जमीन पर उतारेंगे जब वो सत्ता में आएंगे। हम 10 साल में हमने जो काम किया, एक महिला को सम्मान देने से लेकर आम आदमी भूखा न रहे जी, उसे घर पर 2 वक्त की रोटी के लिए जो चाहिए वो हमने कोरोना काल से देना प्रारंभ किया, अगले 5 साल तक हम उसे देना चाहते हैं, कैसे देंगे ये भी हमने बनाया। वन नेशन वन रेशन कार्ड, ये हमारी संकल्पना हमने आम लोगों तक पहुंचाई। हम केवल बात नहीं करते राजीव जी, अब विरोधी पार्टी कुछ करना चाहती है तो उनके में उनको हमारी शुभकामनाएं हैं, इसलिए मैंने एक शब्द का इस्तेमाल किया। ये पहली सरकार होगी 10 साल में कि जब प्रधानमंत्री किसी प्रकल्प का भूमि पूजन करते हैं तो उद्घाटन भी करने चले जाते हैं, और यहाँ पर पहले कभी आपने देखा नहीं होगा। करेक्ट, पहले पहले सिर्फ भूमि पूजन होते थे और 15-15, 20-25 साल तक वहां कोई मूवमेंट नहीं होती थी, सिर्फ फाउंडेशन स्टोन दिखता था, which is quite true. जिसका शिलान्यास उसका उद्घाटन। But here I would like to make one clarification. अभी अभी जो बात हो रही थी गणेश खानकर साहब और मेरे बीच में, with regard to the army, Galwan Valley and everything else. सर, फौज के जो लोग हैं, हमारे जो सीनियर ऑफिसर हैं, वो ये बोलते हैं कि ये पहली बार ऐसा हुआ है कि ऑफिसर्स ऑन द ग्राउंड हैव बीन टोल्ड, आप अपना निर्णय खुद लीजिए बेस्ड ऑन ऑपरेशनल लिमिटेशंस, ऑपरेशनल कंडीशंस क्या हैं उसके हिसाब से आपको अपना निर्णय खुद लेना है। दूसरी चीज क्या हुई है, पहली बार हुआ है कि एक तो बुलेट प्रूफ जैकेट्स मिल गई हैं लोगों को, बुलेट प्रूफ वेस्ट, केवलर वेस्ट, तीसरा एम्युनिशन की कोई कमी नहीं है, पहले तो असला नहीं मिलता था सर। ए के एंटनी साहब हमारे डिफेंस मिनिस्टर हुआ करते थे और उन्होंने हर एक फाइल जो है अपने डेस्क के अंदर रखी हुई थी, एक फाइल पे भी साइन नहीं करते थे। पहली बार ऐसा हुआ है कि फौज को एक्चुअली इक्विपमेंट मिल रहा है। गणेश खानकर साहब, नहीं, मैंने कहा, देखिए बदलाव जो है, आपने जो ए के एंटनी जी की बात कही तो जी, राजीव जी आपको याद होगा सबमरीन में जो दुर्घटनाएं हुई जी, हुई तो सबमरीन की दुर्घटनाओं की वजह ये थी कि उसमें बैटरीज को रिप्लेसमेंट करना था जी, और इसके बारे में हमारे नेवी ने बार बार ये प्रपोजल भेजा था, ए के एंटनी उस पर सिग्नेचर ही कर नहीं रहे थे, नहीं कर रहे। उसका नतीजा ये हुआ कि वहां पर बड़ी दुर्घटना हुई और हमारे जवानों को सबमरीन में अपनी जान गंवानी पड़ी, ए के एंटनी ने उस फाइल पे सिग्नेचर ही नहीं, जिसमें एक दुर्घटना मालगांव डॉक पे भी हुई, एक दुर्घटना यहां भी हुई जी, दो दुर्घटनाएं हुई वहां पर, तब ये बात उजागर हुई कि वो फाइल ए के एंटनी जी के टेबल पर पड़ी रही जी। अब आपने जो बात कही, ऐसा है कि देश के संरक्षण सिद्धता के लिए आवश्यक यह है कि गतिमानता से उसके निर्णय लिए जाए। अब इसके पहले सरकार की नीति थी, जब से बोफोर्स का कांड हुआ उसके बाद उन्होंने निर्णय ही लेने बंद कर दिए थे, उसका नुकसान हमारी फौज को उठाना पड़ रहा था, उठाना पड़ा। अब जिस जो बात आपने की बुलेट प्रूफ जैकेट के साथ, मैं ये बताना चाहता हूँ
कि सियाचिन पर पहली बार, सियाचिन पर पहली बार जो हमारे जवान वहां पर पहरा देते हैं उनके रहने की कंडीशंस में पूरे के पूरे 100% का चेंज हुआ है। 100% वे इसके पहले जिस हालात में सियाचिन पर रहते थे और अभी जिस हालात में वो सियाचिन पर है, इसका अंतर आप राजीव जी समझने की कोशिश करिए। ये सारी बातें आपकी सेना का मनोबल बढ़ाती है, आपकी सेना का मनोबल बढ़ाती है। इसलिए मैंने कहा ना कि मैं भी जवानों से बात करता हूं, जो मित्र मिलते हैं वो जो चेंजेस अभी इस समय हमारी फौज में आए हैं उससे काफी खुश है और उनके चेहरे पर दिखाई देता है। खानकर साहब, रिस्पॉन्स टू टेरर, जयशंकर जी ने कहा कि रिस्पॉन्स टू टेरर, मोदी साहब ने दिखाया कि हम टेररिस्ट को चेस करते करते बियॉन्ड बॉर्डर जाके उनको मारेंगे। बालाकोट स्ट्राइक, सर्जिकल स्ट्राइक, बोले 26/11। जयशंकर जी का कहना है कि टेररिस्ट डोंट हैव रूल्स, सो रिस्पॉन्स टू टेरर कैनॉट हैव रूल्स, कोई रूल्स नहीं होना चाहिए रिस्पॉन्स। वो मोदी साहब ने दिखाया, वो एग्रेसिव रोल मोदी साहब ने दिखाया। कांग्रेस फेल्ड अस इन 26/11 बिकॉज दे फेल्ड टू अटैक पाकिस्तान। बोले कि पाकिस्तान को अटैक करना महंगा है, शांत बैठना मुनाफा फायदेमंद है। तो ये चेंज टू टेरर, जीरो टॉलरेंस टू टेरर, जयशंकर जी का कहना, ये बदलता हुआ भारत का और राष्ट्र सुरक्षा का बहुत बड़ा उदाहरण है मोदी साहब जो लेके आए हैं, रिस्पॉन्स टू टेरर। कांकर साहब देखिए नंबियार जी, इसके लिए हिम्मत लगती है। आपने जो बात कही ना, तो 26/11 के बाद में प्रतिक्रिया देने के लिए देश के प्रधानमंत्री में हिम्मत लगती है, जो हमारे प्रधानमंत्री ने दिखाई पुलवामा होने के बाद। हमने इसके पहले भी था ना साहब, इसके पहले यदि पाकिस्तान के बारे में हम कुछ करेंगे तो मुस्लिम कंट्रीज नाराज हो जाएंगे, अरब कंट्रीज नाराज हो जाएंगे, उनसे हमें तेल इंपोर्ट करना पड़ता है, फिर उस पर इकोनॉमी में क्या असर होगा, देश में यहाँ पर कुछ लोग क्या सोचेंगे। यही सोचते सोचते तो साहब देश में 70 साल कांग्रेस ने राज किया, यही तो गलतियां इतिहास में हमने की ना साहब। यदि कोई हमारी तरफ आंख उठाकर देखता है तो उसको मुंह तो जवाब देना ही पड़ेगा, ये हमने दिखा दिया। अब वो दुश्मन दुनिया में कहीं भी छुपा हो, इसके पहले याद कीजिए सर, यही दुनिया भर में एक अमेरिका की पहचान होती थी कि यदि भाई दुनिया में आप कहीं पर भी अमेरिका के किसी व्यक्ति को चोट पहुंचाओगे तो वहां की सरकार, आप जहां पर भी हो, आपको ढूंढकर मारेगी। ये पूरी दुनिया में एक तरह का उनकी पहचान बनी थी। अब दुनिया भर में भारतीयों के नाम से एक खौफ पैदा हुआ है। अब जहां कहीं भी भारतीय वे सुरक्षित है, वहां की सरकार को यह पता है कि यदि भारतीय नागरिकों को तकलीफ हुई तो उनकी सरकार इसका जवाब दे सकती है, हमसे बात कर सकती है, जवाब देना मुश्किल पड़ेगा। इतनी बड़ी अर्थव्यवस्था से कोई पंगा लेना नहीं चाहता साहब, कोई पंगा नहीं लेना चाहता। और दुनिया में ये सारे दोस्ती मायने आपकी अर्थव्यवस्था से जुड़े हुए होते हैं। हमने हमारी ताकत को खड़ा किया, हमने उसको पहचान लिया, अब हम उसको जमीन पर उतार रहे हैं। ये फर्क है कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी की सरकार में, मोदी जी में और कांग्रेस के प्रधानमंत्रियों में। जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे, जो बीजेपी अलग अलग टैगलाइन है पूरे देश में गूंज है, जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे। 500 साल के बाद जो सूर्य तिलक रामलला के अयोध्या में जिस प्रकार से, तो क्या ये गेम चेंजर है? ये गेम चेंजर है 500 साल के बाद, और जो पूरे देश में गूंज है कि जो राम को लाए हम उनको लाएंगे। हाउ डू यू सी दैट कांकर साहब? बिल्कुल भाई, हमने ये करके दिखाया ना साहब। लोग बात कर रहे थे, हमने मुकदमा भी जीता, शांति से उसका हल निकाला, हमने भूमि पूजन भी किया और नंबियार जी अयोध्या में रामलला के दर्शन भी कर लिए। तो मैं ये कहूंगा ना भाई, जिन्होंने राम को लाया है अब उनको लाएंगे। अब कोई उसके सामने क्या सोचता है इसके लिए चिंता हम क्यों करें? नंबियार जी आप भी जय श्री राम कीजिए, पावन हो जाएंगे आप। क्या बात है साहब, क्या बात है। जय सियाराम, जय सियाराम, जय सियाराम, जय सियाराम, जय सियाराम, जय सियाराम सर। चलिए सर, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस, ग्रेट प्लेजर एज ऑलवेज टॉकिंग टू यू, और बहुत बढ़िया लग रहे हैं सर। और कुछ प्रेडिक्शन बता दीजिए, आपका प्रेडिक्शन बहुत जबरदस्त होता है। मैं अब चुनाव के समय में ये प्रेडिक्शन आपके चैनल पे तो मैं खुले तौर पर नहीं करूंगा, जब वैयक्तिक बात करूंगा तब आपसे मैं कहूंगा। क्या बात है सर, थैंक यू सो मच सर, विल लुक फॉरवर्ड, थैंक यू वेरी मच। गणेश खानकर जी नमस्कार और जय सियाराम। नमस्कार, जय सियाराम, थैंक यू।
But he's quite happy. Yes, sir. He's very content. Everybody's quite happy. Yes, sir. बट साहब देखिए महाराष्ट्र में सिचुएशन अभी भी फ्लूइड है, मामला फंसा हुआ है, इतना जल्दी नहीं होगा. मतलब मुझे नहीं लगता कि जो बीजेपी शायद समझ रही है कि वॉकओवर हो जाएगा, वो नहीं होगा, लड़ना पड़ेगा. हो सकता है फिर भी जीत जाए, ऐसी बात नहीं है, लेकिन मेहनत बहुत करनी पड़ेगी. प्रदीप जी मुझको ऐसा लग रहा. इस वक्त हमारे साथ हैं उद्धव ठाकरे सेना से संजय द्विवेदी जी. संजय द्विवेदी साहब नमस्कार. जय सियाराम, जय सियाराम, जय सियाराम, हर हर महादेव, हर हर महादेव. सो संजय द्विवेदी जी, खबर तो ये आ रही है कि एकनाथ शिंदे सेना में जितने काफी लोग हैं वो कह रहे हैं, बार बार बोल रहे हैं कि यार हमें वापस ले लो. ऐसा कुछ है क्या सर द्विवेदी जी? देखिए बजाज जी, आपने बड़ी अच्छी बात कही. जब लड्डू खाने थे जी, मलाई मिलनी थी, तब उनको नहीं दिखाई पड़ा संगठन, तोड़ के जा रहे थे वो जी. इतनी बदनामी कराई उन्होंने. आज वो अगर ये सोच रहे हैं कि साहब हमको माननीय उद्धव ठाकरे जी वापस ले ले, तो ये मेरी समझ में संभव नहीं है, ना संभव होना चाहिए इस चीज के लिए. तो मतलब कोई मतलब नहीं है कि जब आपको 50 होके एकदम होके करने थे, संगठन की आपकी बदनामी करनी थी, हमने हिंदुत्व छोड़ दिया, संगठन ने ये छोड़ दिया, साहब की जो आइडियोलॉजी थी वो छोड़ दी, अगर आइडियोलॉजी साहब ने छोड़ दी थी तो आप आने के लिए क्यों सोच रहे हैं? इसी से मालूम चलता है कि सब बिक गए थे, भारतीय जनता पार्टी ने तोड़ा था उनको, इसी चीज से मालूम चलता है. तो मैं ये कहूंगा कि ठीक है, कोई बात नहीं, वो जहां है वहां रहे. हम चुनाव के माध्यम से जनता के पास जा रहे हैं, जनता फैसला करेगी कि भारतीय जनता पार्टी ने टूट फूट महाराष्ट्र में की एनसीपी और शिवसेना के साथ, वो सही है या हम सही है, बहुत स्पष्ट बात है. देखिए आज आज विधायक कुछ नहीं होते, सांसद कुछ नहीं होते, मेन होती है जनता. करेक्ट. जनता किसके पीछे है किसके पीछे नहीं है ये जनता तय करती है, और जनता का हमें विश्वास है. जनता जो हमें विश्वास है पूरे देश में, जनता आज इंडिया गठबंधन के साथ है. महाविकास अघाड़ी जो हमारी पूर्व में बनी हुई थी, वहां महाराष्ट्र में हमारी महाविकास अघाड़ी के साथ जनता है. और ये निश्चित है कि जब परिणाम आएंगे, बहुत चौंकाने वाले परिणाम आएंगे, शायद इनको विश्वास नहीं होगा भारतीय जनता पार्टी को कि किस तरह के परिणाम आ रहे हैं. जो मुझे लग रहा है, जो मैं देख रहा हूँ चारों तरफ, वो मुझे यही लग रहा है. जो राम को लाए हैं द्विवेदी जी, जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे, ये पूरे देश में बीजेपी का कहना है, गूंज है. 500 साल के बाद जो सूर्य तिलक जो लगा, प्राइम मिनिस्टर मोदी बहुत भावुक हो गए, बोले कि 500 साल और जो 11 दिन तपस्या उन्होंने किया था वो पूरे 500 साल उनके सामने गुजर रहा था. तो क्या ये, और फिर इंडिया जो सनातन, जो उनका कहना है कि घमंडिया गठबंधन सनातन धर्म के खिलाफ है, एक के बाद एक बहुत कम है जो इंडिया अलायंस को जो राम मंदिर में विजिट किए थे, राम अयोध्या में गए थे, उनका कहना है कि कांग्रेस को खुद ट्रस्टीज ने खुद जाके घर पे बुलाया था मगर दे रिफ्यूज टू गो, कोई नहीं गए. तो ये आपको क्या लगता है कि ये लोगों में दिल में बैठ जाएगा, जो राम को लाए हैं हम उनको लाएंगे? द्विवेदी जी ये एक बहुत जबरदस्त गूंज पूरे देश में चल रहा है. जी आपने आपने दो क्वेश्चन पूछे हैं, दोनों का मैं जवाब दे रहा हूँ. बिल्कुल. इस समय विश्व में बड़ी चर्चा है, मोदी लोग बड़ा मान रहे हैं. भाई बीजेपी वाले भी कहते हैं कि जहां मोदी जाते हैं वहां स्वागत होता है, इससे पहले प्रधानमंत्री रहे शायद उनका उतना स्वागत है, लेकिन मोदी जी का बड़ा स्वागत हो रहा है. मालूम है वो क्यों स्वागत हो रहा है? हर देश का राष्ट्रीय वो राष्ट्राध्यक्ष पूछता है, प्रधानमंत्री पूछता है, माननीय मोदी जी आप जुमले और झूठ सरकार 10 साल तक कैसे चला ले गए? आप झूठ बोल के और जुमलेबाजी करके 10 साल सरकार आपने कैसे चलाई? क्योंकि जो आपने वादे किए थे, जो आपने गारंटियां दी थी, 13 गारंटी दी थी, और 2014-2019 में उसमें एक भी गारंटी पूरी नहीं हुई, और गारंटी का पिछड़ी लगा दे रहे हैं. तो जैसे माननीय मोदी जी ने कहा था झूठ बोलो झूठ बोलो, झूठ इतना बोलो कि झूठ भी जरा सच लगने लगे. तो आज देश और इसके बाद देश भी आज जान रहा है चीज को. देखिए महाविकास अघाड़ी जो चुनाव लड़ रही है उनके बिल्कुल क्लियर फंडे है, महंगाई बेरोजगारी, जो किसान 700 किसान हमारे मरे थे, जो 700 किसान जो बलिदान हुए थे हमारे, इनके दल बदल कानून, इनके जो कानून लाते हैं वजह से, जो 3 कानून जो लाए थे, पूरी पूरे विपक्षी पार्टियां मना कर रही थी कानून वापस ले लीजिए, पूरी किसान आंदोलन पूरा किया था वापस ले लीजिए, लेकिन उन्होंने नहीं लिया.
जब 700 किसानों की हमारी बलिदान हो गए, तब पता नहीं कहां से मोदी जी को सपना आया कि नहीं नहीं साहब, अब तो ये हमको तीनों कानून वापस लेना चाहिए, ये कानून सही नहीं। अकाली दल, जो मेन अकाली दल था जिनके मंत्री ने कहा कि गलत कानून है, इसको आप वापस ले लीजिए, हम नहीं एनडीए नहीं छोड़ेंगे, लेकिन उस समय भी किसी समझ नहीं आया। इसी तरह महंगाई आज जो है, बेरोजगारी जो है, जो महंगाई भी यही लोग कहते हैं सिलेंडर हम इतने में देंगे, पेट्रोल डीजल में इतने में देंगे, क्या हुआ? आज जो डॉलर के दाम है 83 रुपए के ऊपर है, जो डॉलर के दाम है, जिसके लिए इन्होंने मनमोहन सिंह से कहा था कि जब डॉलर के दाम बढ़ते हैं तो देश की वो इकोनॉमी खराब हो जाती है, देश खराब हो जाता है, ऐसे प्रधानमंत्री को इस्तीफा देना चाहिए। अब मैं प्रधानमंत्री जी से पूछ रहा हूँ, जो वो खुद कहते थे जितना ज्ञान वो देते थे देश को, जब मुख्यमंत्री थे गुजरात के और माननीय मनमोहन सिंह जी प्रधानमंत्री थे, तो अब वो ज्ञान कहाँ चला गया? अब वो चीजें कहाँ चली गई? आप जो बातें देश में कर रहे हैं, हमने कहा भाई हम इन चीजों की लड़ रहे हैं, महंगाई, बेरोजगारी, संविधान की रक्षा करना, लोकतंत्र की रक्षा करना। आप आज क्या लोकतंत्र सुरक्षित है? संविधान सुरक्षित है? संविधान का बदलाव के लिए बार बार 400 सीटें नाम ले रहे हैं, संविधान में बदलाव लाया जाए, संविधान बदलाव किया जाए, तो इस जो चीजें जो जनता देख रही है, मुझे हमें बताने की जरूरत नहीं है। द्विवेदी जी, जो आपको सबसे बड़ा हथियार मिला, ये बात मैं बार बार पूछ रहा हूँ, वो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा मिला इलेक्ट्रल बॉन्ड्स को लेकर के, उसके ऊपर अभी इतनी चर्चा क्यों नहीं हो रही है? ये पूरा मामला डाइवर्ट कैसे हो गया? मतलब बीजेपी सफल हो गई पूरा मामला डाइवर्ट करने में, हिंदू वर्सेस मुस्लिम करने में, ये कहने के लिए कि भाई अब तो कांग्रेस आ जाएगी तो आपका मंगलसूत्र भी बेच देगी और वो घुसपैठियां जो है उनको दे देगी, जिनके ज्यादा बच्चे हैं उनको दे देगी। कहने का मतलब हुआ, इंटरप्रिटेशन तो यही है कि शायद मुसलमानों को दे देगी, पता नहीं उन्होंने असल में बोला कि नहीं। बजाज जी, आज हमारा सोशल मीडिया का समय है, बस स्पष्ट मात्र बता दें, सोशल मीडिया का समय है। जिस सुप्रीम कोर्ट ने उसे असंवैधानिक कहा था इलेक्ट्रॉनिक बॉन्ड को, और जिसे प्रधानमंत्री जी ने बाद में उस पर अपने जो उन्होंने इंटरव्यू दिया है, उसमें प्रधानमंत्री जी ने कहा नहीं साहब ये तो सही है। तो जब प्रधानमंत्री, लेकिन ये चीज निश्चित मान लीजिए आप कि इतने करोड़ों रुपए जो पैसा आया है वो कहां गया देश में? या इतने जो कार्यालयों में उन्होंने 25 करोड़ रुपए पर कार्यालय, 1000 कार्यालय लगाया, वो पैसा कहां से आया? अब मैं दूसरी चीज पूछता हूं आपसे, जो जब प्रधानमंत्री जी बाहर देश के बाहर जाते हैं तो जो यहाँ के उद्योगपति है बड़े संग क्यों जाते हैं? आज जितने गुजरात के उद्योगपति है 25-30 सबके आप देखिए विदेशों में कार, सबको ठेके मिले हुए, सब कार कर रहे हैं, ये क्या गलत नहीं है क्या? तो ये स्थितियां जो ये पैदा की जा रही है देश में, और देश में जो हमारे अपना देश है वहां पे इन्हीं इन्हीं उद्योगपतियों को दिया जा रहा है। भाई अडानी जी का क्या काम है एयरपोर्ट पे? एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया देखती है एयरपोर्ट, इनका क्या काम है? आपने डीपीएल बेच दिया, रेलवे बेच रहे हैं आप, LIC में आप जोर लगा रहे हैं। जितने बढ़िया, जितनी अच्छी थी हमारी PCO, जिनमें रोजगार मिलता था, आज उन रोजगारों को आपने खत्म करने की बात करने लगे। BSNL भी खत्म हो गया। BSNL खत्म हो गया भाई, वो तो जियो चक्कर खत्म हो गया ना, मैं तो साफ साफ चैनल बोल रहा हूँ, वो तो जियो चक्कर BSNL खत्म कर दिया इन्होंने। BSNL के अधिकारी उनसे मेरी बात, तो यहाँ पर आपसे मैं एक चीज पूछता हूँ संजय द्विवेदी जी, एक फिलोसॉफिकल क्वेश्चन है, फंडामेंटल क्वेश्चन, नॉट फिलोसॉफिकल, फंडामेंटल क्वेश्चन। जैसे BSNL है, जैसे एयर इंडिया है, जैसे BHEL है, जिस प्रकार BAL हुआ करता था, भारत एल्यूमिनियम लिमिटेड या एल्यूमिनियम कॉर्पोरेशन, बाल्को, ये सब जो चीजें थी सर, ये तो देश की संपत्ति है ना जी, किसी सरकार की संपत्ति तो है नहीं। तो किसकी इजाजत से इस सरकार ने एयरपोर्ट दे दिए, बंदरगाह दे दिए, पोर्ट दे दिए, रोड्स दे दी, और अब रेलवे देने की बात हो रही है? सर इस पे आपको लगता नहीं कि कोई कानूनी बहस होनी चाहिए? क्योंकि ये देश की संपत्ति है, इसका प्राइवेटाइजेशन करने के पहले क्या देश की अनुमति ली गई? सर बजाज जी, मैं एक चीज आपसे पूछ रहा हूँ, जो 3 कानून आए थे किसानों वाले, वो किससे पूछे गए? आज संसद और राज्यसभा में ऐसे ऐसे कानून पास कराए जा रहे हैं जो किसी से पूछे ही नहीं जाते हैं। तो जो संसद और संसद भवन, सांसद संसद में और राज्यसभा में कोई किसी की इज्जत नहीं है, तो आप किससे पूछेंगे? भाई पहला तो जगह वो है ना
अगर आपको इनमें बदलाव लाना था, इनको बेचना था, तो इस पर चर्चा होनी चाहिए थी, लेकिन वहां चर्चा होती नहीं है, ना चर्चा करने वाला कोई है, क्योंकि देश तानाशाही चल रहा है। जो 400 सीट की मांग कर रहे हैं देश में, उसका मेन रीजन ये है कि 2/3 मेजोरिटी की आ जाए तो संविधान को ऐसा बना नहीं है कि चुनाव की जरूरत ही ना पड़े। मैं तो आज क्लियर तौर से कह रहा हूँ कि चुनाव जो दो आदमी 5 साल पहले देखता है, कोई देश का प्रधानमंत्री होता है वो, जो हम 5 साल आज हम जीते हैं तो 2029 तक हमारा क्या प्रोग्राम रहेगा, हम कैसे कैसे देश को महंगाई बेरोजगारी या बाकी चीजों से दूर कर पाएंगे, डॉलर कैसे नीचे ला पाएंगे, पेट्रोल दाम कैसे कम, स्पष्ट होता है। लेकिन हमारे प्रधानमंत्री जी 2045 में चले गए, वो 2045 चले गए, वाह भाई वाह, अरे 2045 तो हम जाएंगे ना, पहले 2029 तो खत्म कर ले, 29 के बाद ही तो उसका नंबर आएगा, 29 तक इनके पास कोई प्रोग्राम नहीं है भाई, 29 तक क्या है, झूठ भरे जुमलेबाजी। मैं तो जो अभी आपने मंगलसूत्र की बात कही, बताइए प्रधानमंत्री संवैधानिक पद पे हैं और उस तरह की भाषा शैली इस्तेमाल कर रहे हैं, पर तमाम चीज तमाम ऐसे शब्द हैं जो मैं बोलना नहीं चाहता हूँ, जो डिबेट में समय भी खत्म होगा, जो पूरी मीडिया जानती है, तो इन शब्दों वाली का प्रयोग करना जिस प्रधानमंत्री को बताना चाहिए हमने इन 10 सालों में क्या किया। 2014 की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, 2019 की बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन 2014-10 सालों में आपने आपकी केंद्र सरकार ने क्या किया देश के लिए, क्या विकास किया भाई, सूरी से लेके हवाई जहाज तो कांग्रेस सरकार ने बनवा दिया है, जितने भाभा संशोधन केंद्र है, IITs हैं, मेडिकल द्विवेदी जी, बाला साहब आप बाला साहब ठाकरे जी से बहुत पहले जुड़े हुए थे, बाला साहब से आप जुड़े हुए थे, बाला साहब ठाकरे जी का सपना था आर्टिकल 370 और राम मंदिर। आज जितने भी आपके घटक दल हैं उनके आप मैनिफेस्टो देखेंगे, सब कह रहे हैं कि हम आर्टिकल 370 को वापस रिपील करेंगे, वापस लेके आएंगे एब्रोगेशन को, सब कह रहे हैं कि सीए को हम चेंज करेंगे, सब कह रहे हैं, सुनिए ना, एनआरसी को हम चेंज करेंगे। ये बाला साहब ठाकरे जी के विचार से आप लोग जुड़े हो, इतने अच्छे तरह से जुड़े हो, ये सिद्धांत को आप कैसे, तो ऐसे लोगों के साथ उनके जिसके मैनिफेस्टो है जो आर्टिकल 370 को वापस लेके आएंगे, सीएए को वापस खारिज करेंगे, एनआरसी को हटा देंगे, तो आप कैसे बर्दाश्त कर सकते हो, कैसे ऐसे लीग में रह सकते हो आप द्विवेदी जी? देखिए रामायण जी, राम मंदिर का मुद्दा था, आपको याद होगा जो इनका जो आता है पत्र जो आता है जिसमें ये घोषणाएं करते हैं, घोषणा पत्र से बोल सकते हैं आप, शपथ पत्र बोल सकते हैं, जो भी बोलते हो, वो जब अटल बिहारी वाजपेयी ने एनडीए बनाई थी उसके बाद वो आखिरी पेज पे चला गया था राम मंदिर, तो वो आखिरी पेज पे आज तक रहा आखिरी पेज पे, और सुप्रीम कोर्ट ने राम मंदिर को तरफ मंदिर निर्माण का आदेश दिया है भाई, तो कोई सरकार होती आज अटल बिहारी वाजपेयी आज माननीय मोदी जी है तो इन्होंने वहां पर संस्था बना दी भाई, वो तो जो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था वहां पे संस्था बनाई जाए, एक ट्रस्ट बनाया जाए जिसके माध्यम से राम मंदिर बने, उसमें मोदी जी या बीजेपी क्या कार्य कर रही है, या बीजेपी ने उसमें क्या कार्य कर दिया, जहां तक 370 की बात कह रहे हैं आप, उसके बाद चुनाव तो आज तक हुए नहीं वहां पे, आज जब कोर्ट ने कहा सितंबर में हम चुनाव कराएंगे, तब जब मोदी जी अब कह रहे हैं चुनाव कराएंगे वहां पे, चुनाव क्यों नहीं अभी तक कराएंगे वहां पे, चुनाव ना कराने का क्या कारण है, तो ये सब चीजें जो देश को धोखा दिया जा रहा है। ठीक है हम कहते हैं कुछ जनता जो है 20% लोग जो अभी मोदी जी को मार मान रहे हैं, कोई बात नहीं भाई, यहाँ तो वोट वोट की पार्टी है ना, यहाँ कोई युद्ध की पार्टी तो है नहीं, आज 20% आपके साथ है उधर कल 50% हमारे साथ हो, निश्चित बात है ये जो हमने इंडिया गठबंधन बनाया है हर प्रांत में हमारे, चाहे आपका उत्तर प्रदेश हो समाजवादी पार्टी है, आप वहां पहुंच जाइए बिहार, वहां पे हमारे तेजस्वी यादव जी है, RJD है, जहां जहां आप जाइएगा सब हमारे सब एक एक वहां पे के स्तंभ हमारे खड़े हुए, तो जो हमने ये गठबंधन बनाया है, गठबंधन के जो कारण बनने का मेन कारण ये है कि आज जिस तरह से अरविंद केजरीवाल अंदर चले जा रहे हैं, जिस तरह संजय राउत के अंदर चले जा रहे हैं, जिस तरह संजय सिंह के अंदर चले जा रहे हैं, मैं कहता हूं आपने भ्रष्टाचार 2019 में खत्म करने का वादा किया था, बहुत अच्छी बात थी, पूरे जनता ने आपको स्वीकार किया और 300-300 सीटें दी आपको, प्रधानमंत्री मोदी जी ने मनमोहन सिंह जी के जो बात पूरे देश के सामने उजागर किया
कि भाषण में उन्होंने कहा कि फर्स्ट राइट ऑफ रिसोर्सेज टू मुस्लिम्स, तो ये तुष्टिकरण का उच्चतम उदाहरण है। तो ऐसे तुष्टिकरण करने वालों के साथ बार बार वही है कि बाला साहब ठाकरे जी के विचारों पर चलने वाले शिवसेना आप जो जुड़े हुए थे, कैसे आप ज्वाइन कर सकते हो, कैसे आप एक साथ मिलके, तो ये क्या सही नहीं है कि मोदी जी कह रहे कि असली वारिस एकनाथ शिंदे जी है, कैसे देखते हो आप? देखिए नाम यार जी, ना हमें भटकाइए ना भटकिए, ना हम भटके ना आप भटके, दोनों ये मैं इसलिए कह रहा हूं आपसे, जब पीडीपी से गठबंधन करते हैं ये है, मानी मायावती जी से गठबंधन करते हैं, मानी नीतीश कुमार जी से गठबंधन करते हैं, मैं बहुत से नाम देता हूं आपको, क्या वो राम मंदिर के पक्षधर हैं? वो नहीं है, लेकिन गठबंधन है ना, मुक्ति मोहम्मद सईद जो आपकी पीडीपी के अध्यक्ष महोदय है, महबूबा मुफ्ती जी, वो क्या क्या बयान देती है, अब बयान यहां बताने का समय नहीं है, लेकिन बयान बता देते हैं आपको, क्या क्या बयान देती है, इन्होंने 300 सरकार चलाई कि नहीं चलाई? तो देखिए बाला साहब जी एक बात कहते थे, बाला साहब कहते थे मुझे किसी भी मुस्लिम से कोई शिकायत नहीं, लेकिन जो राष्ट्र विरोधी ताकतों से जुड़े हुए हैं मुस्लिम, या जो भी जुड़ा हुआ है, चाहे हिंदू हो, चाहे मुसलमान हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो, हम उनका विरोध करते हैं। तो तुष्टिकरण क्या भारतीय जनता पार्टी नहीं कर रही क्या? तुष्टिकरण दिल्ली में तुष्टिकरण की भाषा नहीं बोल रही थी क्या, या पश्चिम बंगाल में नहीं बोल रही थी क्या? आप एक एक उदाहरण लेके आप कुदरत भारतीय जनता पार्टी कि साहब ये चला दीजिए मनमोहन सिंह का, तो कांग्रेस के ही, अरे भाई हमने गठबंधन किया है कांग्रेस पार्टी से, उनके विचारों से गठबंधन नहीं किया है, उनके सिद्धांतों से गठबंधन नहीं किया है, जैसे बीजेपी करती है, हमारे अपने विचार है, हमारे अपने सिद्धांत संगठन के, तो इसमें ना तो बाला साहब कहीं विचार अलग हो रहे हैं ना किसी और को हो रहे हैं। अब उनको एकनाथ शिंदे को सिर्फ सिद्ध करना है, क्योंकि गलती वो कर दी है, कितने वोट एकनाथ शिंदे के एमपी को मिलेंगे ये पहली बार ऐसा हो रहा है। देखिए चुनाव आयोग ने कितनी बड़ी गलती की थी, जब मुंबई में चुनाव सीट पर चुनाव हो रहा था, जहां हमारे विधायक की डेथ हो गई थी, वहां हमने 85 खड़ा किया, जबकि शिंदे के 85 नहीं था, और इन्होंने पार्टियां बांट दी चुनाव में, कैसे बांट दी भाई, जब शिंदे का 85 नहीं वहां पे है, तो आप चुनाव ने कैसे पार्टियां बांट दी वहां पे? तो ये जो चुनाव का जो पक्ष है, जो चुनाव आयोग है, जो बार बार हम लोग कहते हैं निष्पक्ष नहीं है, सच्चाई है, लोकतंत्र जिंदा नहीं है, आज हमारा संविधान सुरक्षित नहीं है, दल बदल कानून जिस तरह से पूरे देश में धज्जियां उड़ाई जा रही हैं वो सुरक्षित नहीं है, आज महंगाई बेरोजगारी किसान हमारे आज सुरक्षित नहीं है, किसानों के लिए कोई कानून इनके पास नहीं है। हाँ भाषण जो है माननीय मोदी जी का, जुमलेबाजी और झूठ का भाषण जो देश सुनता है, और देश सोता है भाई, मंगलसूत्र की बात की आज उन्होंने कहा साहब वो खा रहे थे मीट खा रहे थे नौकरों में, अरे भाई माननीय मोदी जी आप मंगलसूत्र मीट वाले नहीं आदमी बचे हो, 10 साल आपने सरकार चला ली है, अब आइए क्या आपने किया इस देश को, क्या दिया आपने ये बताइए देशवासियों को ना, मंगलसूत्र है उन्होंने नवदुर्गा में मछली खा ली, फलाना ये हो गया, चुनाव कराएंगे जम्मू कश्मीर, सर बंगाल में तो खाते हैं, सर बंगाल में तो खाते हैं दुर्गा पूजा के दौरान मछली चढ़ाई जाती है। आपसे कहा ना कि माननीय मोदी जी का स्टैंडर्ड ये नहीं है सर, मैं आपसे कुछ और पूछने जा रहा हूँ, आपने इलेक्शन कमीशन की बात की संजय द्विवेदी जी, इलेक्शन कमीशन अभी तक बोल रहा था कि शिवसेना का 1966 से जो स्लोगन है और महाराष्ट्र में 350 साल से जो स्लोगन है जय भवानी जय शिवाजी, वो कहते हैं इलेक्शन कमीशन कहती थी अभी तक आज तक कि वो आप बोल नहीं सकते, नोटिस भेज दिया उद्धव ठाकरे जी को, 4 नोटिस भेज दिए, तो उद्धव ठाकरे जी ने कहा कि भाई मैं तो बोलूंगा वो जो जय सियाराम वो जय श्री राम जो बोल रहे हैं और हर जगह पे ये लिख रहे हैं जो जो, जो राम को लाया उसको लाइए, उसके ऊपर आपने आज तक अभी नोटिस भेजा, इलेक्शन कमीशन ने आज तक नहीं भेजा। हनुमान जी का नाम ले रहे हैं जी, और तीसरी बात क्या है, का नाम ले रहे हैं अभी अभी मुंबई नॉर्थ में, सर मुंबई नॉर्थ में पीयूष गोयल जी की सभा में मंच के ऊपर जय श्री राम लिखा हुआ है, ये भी लिखा हुआ है जो राम को लाया इस बार हम उनको लाएंगे, साफ लिखा हुआ है, और श्री राम की बहुत अच्छी मूर्ति भी है, बहुत अच्छी तस्वीर भी है,
वहां वो इलेक्शन कमीशन को नहीं दिख रहा। आज उन्होंने कहा है कि अगर आप स्लोगन सिर्फ मुंह से बोलते हैं तो ठीक है, यानी जय भवानी जय शिवाजी, लिखित में नहीं लिख सकते, लिखित में अगर लिखेंगे तो धार्मिक है। ये क्या है, मेरी नहीं समझ के जरा बाहर है सर, ये जरा समझाया जाए द्विवेदी जी। ये समझ, अभी मैंने आपसे कहा था कि हमारे विधायक की डेथ हुई थी, उस पर सीट पे हमारा प्रत्याशी खड़ा हुआ और सिंधे जी को उस सीट पे प्रत्याशी भी नहीं था, ना उनको चुनाव लड़वाना था, भाजपा ने चुनाव लड़वाया, तब भी हमारी शिवसेना दो फाड़ में कर दी गई उनके कागज पे। कैसे कर दी गई भाई, कैसे कर दी गई? चुनाव का जो निष्पक्ष नहीं है, जो निष्पक्ष, यही तो मैं आपसे बार बार कह रहा हूँ कि आज अगर सरकार बदलने की जरूरत है वो इसलिए जरूरत है कि 10 साल में इन्होंने अपना दिखा दिया पूरा रूप, कि चुनाव इनके मुट्ठी में, सीबीआई इनके मुट्ठी में, ईडी इनके मुट्ठी में। अब ईडी की कार्रवाई चुनाव से अरविंद केजरीवाल के ऊपर क्यों हुई? 2 साल से मैटर चल रहा था, जब चुनाव है तभी इनको क्यों रखना था? अब आप कह रहे थे तो जेल से इनको वो नहीं मिल रही है, जमानत नहीं मिल पा रही। अरे जमानत कैसे मिल पाएगी? जमानत के लिए सुप्रीम कोर्ट हो, हाई कोर्ट हो या डिस्ट्रिक्ट कोर्ट हो, उसकी एक नियमावली है, उसके नियम है, उन नियम के तहत ही कोई जज जमानत देता है, तो वो तो केस ऑटोमेटिक 1 महीना तक खिंच जाएगा। ये चाह रहे हैं कि चुनाव वर्तक वो जेल में रहे, हम जीत वो ले। तो बैकफायर होने वाला है सर, वो तो बैकफायर होने वाला है। जितनी देर तक अरविंद केजरीवाल जी जेल में रहेंगे 25,000 से 50,000 वोट आम आदमी पार्टी के और बढ़ेंगे, ये होने वाला है, सीधी बात। आप कह रहे हो ना, लेकिन अब आप देखिए, अब उनके माननीय राहुल गांधी जी की संसदीय इन्होंने छीन ली, क्या इज्जत इनकी रही आज की डेट में? बंगला तुरंत छीन लिया, क्या इज्जत इनकी रही? तो ये चीजें जो हो रही, मैं ये जो आपसे कह रहा हूँ, जो लोकतंत्र की हत्या हो रही, मैं कहने कहता हूँ, मैं कहता हूँ उनका बंगला छीनना उचित है, लेकिन कम से कम न्याय प्रक्रिया में 50 दिन 60 दिन दिए गए थे उस जज ने जिसने सजा दी थी, तो उतने दिन तक तो कम से कम कार्रवाई नहीं होनी चाहिए थी ना। आप जजमेंट पढ़ लीजिए, जो जजमेंट आया था राहुल गांधी वाला, उसने जज ने 30 से 50 दिन की मोहलत दी थी, यार उसके बाद हम करेंगे, इसके बाद होगा, तो उतने दिन तो उनको रुकना चाहिए था ना, लेकिन नहीं, अगले दिन संसद चली गई, अगले दिन बंगला चला गया, तो ये सब चीजें जो है वो उनकी संसदी वापस आ गई, क्या फायदा रहा? तो ये चीजें जो है, जो इस तरह की कार्रवाइयां हैं देश में, ये मेरे साथ उचित नहीं है। तो नौसिखिया कोई होता है पार्टी वाला तो वो सब हरकतें करता है, ये लेकिन अभी आपको क्या लग रहा है सर, महाराष्ट्र में अभी क्या लग रहा है? दम आ गया है, जो नहीं, जो अहंकार आ गया। द्विवेदी जी अभी तो महाराष्ट्र में आने वाले हैं ना, मोदी जी आने वाले हैं 29 तारीख को, सभा भी है उनकी पूना में। लेकिन आपसे मैं पूछ रहा हूँ क्योंकि मुझे लग रहा है कि मामला फंसा हुआ है अभी तक 48 सीटों में, आपको क्या लग रहा है कितनी आएंगी एनडीए को? देखिए आप हमारा पिछला वोट बैंक देख लीजिए जी, जब से हम अलग हुए हैं, पार्टी टूटी है, उसके बाद जो चुनाव हुए हैं महाराष्ट्र में, हम लोग तो ऐसे निकालते हैं कि महाविकास अघाड़ी हमारी बनी हुई थी, इनकी एक सीट जिस पर इनकी विधायक की डेथ हो गई थी, इनकी पत्नी वहां, उसकी पत्नी वहां चुनाव लड़ रही थी और वो सीट हार गई लोग। दूसरी सीट इसलिए बच गई क्योंकि उसमें हमारा प्रत्याशी जो निर्दलीय खड़ा हो गया, उसने 20,000 वोट ले लिए और इसलिए वो प्रत्याशी उनका जीत गया वहां से भाजपा का। तो अगर हमारे वोट कन्वर्ट नहीं हुए वो जीती हुई सीट पे, तो हम कैसे जीत गए? तो ये चीज मैं कह रहा हूँ, जो हमारा महाविकास आघाड़ी का वोट बैंक जो है वो एक दूसरे में ट्रांसफर होने लगा, और इसी तरह से पूरे देश में जो है, जी, आपका जो उद्धव ठाकरे जी का एकदम स्ट्रेंथ जो बोलते हैं कोर स्ट्रेंथ, वो है मुंबई कोंकण रीजन, मुंबई ठाणे कोंकण रीजन, मगर वहां पर बीजेपी ने आपको तबाह कर दिया है। आपके जितने भी दिग्गज नेता है आज एकनाथ शिंदे जी बीजेपी के साथ है, चाहे वो नारायण राणे हो, आगे जाके दीपक उदय सावंत हो, दीपक केसरकर हो, एकनाथ शिंदे जी खुद थाने से है और मुंबई में टोटल आपको, तो कैसे आप ही के जो स्ट्रॉन्ग होल्ड है उसी पर बीजेपी ने आपको मात दिया है, तो वोट ये कहां से? तो बिकॉज ये आपका स्ट्रॉन्ग होल्ड है, स्ट्रॉन्ग होल्ड है कोंकण, वहां पर भी आपको डिसअपॉइंट कर दिए। म्यार जी, हाँ मैं स्पष्ट एक बात बोलने जा रहा हूँ, जो हमारा 30-35 साल का अनुभव है। पार्टियां किसी विधायक किसी नेता से नहीं चलती, मैं फिर आपको बता रहा हूं, फिर सुनिए आप, जो जनता है वो विधायक से नहीं जुड़ी होती है। नेता 2 से 4% वोट को इधर उधर ट्रांसफर कर सकता है,
अगर संजय त्रिवेदी का उसमें कोंकण में है तो 1-2% हम जायमान कर सकते हैं, लेकिन जो जो चलती हैं हमारी पार्टियां चलती हैं वो पार्टी के जो मूल उद्देश्य होते हैं, जो पार्टी का हमारा अध्यक्ष होता है उनके हिसाब से चलती हैं। उनके अटल बिहारी वाजपेयी थे, अगर नहीं आज की डेट में तो क्या 10 साल मोदी सरकार नहीं चलाई? इसका मतलब जो वो उनका विचार चल रहे थे माननीय अटल बिहारी वाजपेयी के, जिसका फायदा मोदी जी ले रहे हैं, तो ऐसा नहीं है। तो जो विचार होते हैं, जैसे हमारे बाला साहब ठाकरे थे, वो तो विचार थे उनके पास, हमने जब बैठे थे उनके पास तो उनके विचार सुनकर हम लोग रोंगटे खड़े होते थे, कि हाँ के रोंगटे खड़े होते थे हम लोगों के जब उनसे उनके विचार हम लोग सुनते थे, तो उनके विचार आएंगे। तो विचारों का आदान अगर हमने विचार दिए हैं, माननीय उद्धव ठाकरे जी ने अगर जनता नहीं मान रही थी तो 2014 में हम क्यों सरकार में उसमें सरकार में थे, 2019 में हमको क्यों सीटें मिली, हमने कांग्रेस हमको समझ नहीं आया, हमने कांग्रेस एनसीपी सरकार बना ली, इसे हमने कौन सी गलती कर दी भाई? जनता की चीज को नहीं मानेंगे भाई? अगर हम सरकार ना बनाते तो वहां दोबारा चुनाव होते, उसको कौन सहन कर लेता, कौन इतना खर्चा कर लेता? तो ये चीज हमने जो की है वो हमने सही की, लेकिन जो भारतीय जनता पार्टी ने 2.5 साल बाद किया, 50 हो गए एकदम मौके, एनसीपी तोड़ने की क्या जरूरत थी उनको, शिवसेना तोड़ ली, एनसीपी तोड़ने की क्या जरूरत थी? तो ये दबंगई है, जैसे जो हमारे गठबंधन का इंडिया गठबंधन महाविकास अघाड़ी के जो हमारे स्ट्रूप है, जो हमारे चुनाव लड़ने के हमारे जो वो है, उनसे हमारी सीटें जीतेंगे हम लोग, निश्चित आप जान लीजिए। जनता में भी अब आ गया है, जनता भी देख रही है, जनता भी इनको देख लिया, इन्होंने कहा सिलेंडर बांटे तो सिलेंडर तक कोई भरवा नहीं पाया है, ये आप समझ लीजिए। जो 15 किलो जो 5 किलो 15 रुपए के अनाज दे रहे हैं, 3 रुपए किलो वाला 15 रुपए का अनाज दे रही है, तो 15 रुपए का अनाज से महीना भर नहीं चल रहा किसी आदमी का। तो जो ये सब चीजें चल रही है देश में ये दिखा सकते हैं ये, लेकिन इससे जनता का कोई हित नहीं हो रहा। जनता कहती चलो आपने अनाज हमें दे दिया तो बीजेपी को कितनी मिलेंगे सर? तेल चाहिए हमें, नहीं सब्जी चाहिए हमें, तेल चाहिए, सब्जी इतनी महंगी, तेल इतना महंगा, तो ये जो अनाज आपने दिया हम रोज सब्जी किस सब्जी में खाए, किस तेल में बनाए इसको, हम तेल के दाम देख लीजिए, जो भी चीजें हैं आप सब देख लीजिए। तो आपने अगर दिया भी है उनको तो उससे ज्यादा महंगाई बढ़ाते जा रहे हैं आप। अगर आप किसानों को 2000 रुपए दे रहे हैं तो उससे ज्यादा आपने टैक्स बढ़ा दिए। तो जो ये सब चीजें आप कर रहे हैं इसको जनता देख रही थी, कि जनता देखिए हमारी जो होती है उसको देखने में थोड़ा समय लगता है, जनता ने 10 साल तक देख लिया। बेरोजगार जो हमारे नौजवान थे जिन्होंने 2019 उनको जिताया था, भरपूर उनको जिताया था, मैं फिर आपके चैनल पे कह रहा हूँ, वही नौजवान आज इनसे किनारे हो जाएंगे, आप देख लीजिए। देखिए कितनी सीटें आएंगी सर, आप नंबर क्यों नहीं बता रहे? ये विश्लेषण तो हम लोग बहुत बार कर चुके हैं, कितनी सीटें आएंगी? 40 के ऊपर महाराष्ट्र में अगर आप पूछे हमसे, वहाँ 40 ऊपर सीटें आ रही हैं एमबीए की, ये एक दिहाई में महाराष्ट्र विकास अघाड़ी की आपके मुताबिक 40 से ज्यादा सीटें आ रही, 40 से ज्यादा सीटें आ रही, बिल्कुल स्पष्ट। क्या बात है सर, चलिए सर थैंक यू सो मच। आप छोड़ दीजिए ना उसका समीकरण, देखिए हमने ऐसे नहीं कहा आपसे, आप कांग्रेस कितना वोट है, एनसीपी कितना वोट है जी, और हमारे माननीय हमारे शिवसेना उद्धव ठाकरे कितना वोट परसेंटेज है, आप जोड़ लीजिए, आप जोड़ के देख लीजिए सर। वो तो तब मालूम पड़ेगा क्योंकि क्योंकि एनसीपी 2 हो गई है, शिवसेना भी 2 हो गई है, कोई फर्क नहीं, कांग्रेस 1 है, कांग्रेस आधा हो चुका है अमित शाह के हिसाब से। नहीं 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 बजाज जी देखिए विधायक अलग हुए ना जी, हुए विधायक अलग हुए ना, राज ठाकरे ज्यादा तो शिंदे जी का जोर नहीं है ना, वानी राज ठाकरे जी का शिवसेना से अलग होने के बाद उतना जोर तो नहीं इनके पास है ना, 1% वोट उनका है, तो अगर अगर ये अगर शिंदे अलग भी हुए हैं तो 0.5% से कम इनका वोट आएगा, वो 0.5% भी ना आए उससे कम परसेंट इनका वोट आएगा, आप देख लीजिए चुनाव 3 दिन में पड़ जाए। और हमारा जो वोट बैंक है देखिए हमने आपसे फिर में कहा, अगर आप जो बोल रहे हैं अगर हो गया, अगर आप जो बोल रहे हैं वो वैसा का वैसा हो गया तो शिंदे साहब के लिए तो बहुत बड़ी मुश्किल हो जाएगी साहब, उनकी तो होने वाली मुश्किल है, हो नहीं जाएगी, हो गई मुश्किल उनके लिए, जो आप कह रहे हैं ना उनके उनके लोग जो है
शिवसेना उद्धव ठाकरे संग आना चाह रहा है, खबर आई है सर, क्योंकि आप इसीलिए कह रहे हैं, खबर आई है, वो भी जान गए इस चीज को, खबर आई है सर, हर एक कोई फोन कर रहा है, किसी के भाया भाया बातचीत करवा रहा है कि यार वापस आना चाहते हैं, हम लोग तो फंस गए वगैरह वगैरह, हमें बेवकूफ बना लिया गया, पता नहीं क्या कुछ, ये सब चीजें चल रही हैं। लेकिन खैर फिलहाल थैंक यू सो मच सर फॉर ज्वाइनिंग अस, संजय द्विवेदी जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका, जय सियाराम, हर हर महादेव। वेल दैट्स जस्ट वार इट फॉर टुनाइट शो, आज के शो में सिर्फ इतना ही, आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, कुछ भी हो जाए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, कमेंट भी दें, वी रीड आउट कमेंट्स टुमारो, दैट आई प्रॉमिस, बट डू सब्सक्राइब टू द चैनल। प्रदीप जी और मेरी तरफ से आप सब लोगों को जय हिंद, जय महाराष्ट्र, जय भवानी, जय शिवाजी, वंदे मातरम, वंदे मातरम, जय सियाराम, हर हर महादेव, हर हर महादेव।